अच्छा बात है। अच्छा लगा है, ये सही जगह लगा है, देखें सही लगा है। यहाँ नहीं था साथ, इधर नहीं था वो, नहीं नीचे वही है, वही है सर ऊपर या नीचे का देखने सही है। नहीं वो एक ही है उसमें, ग्लासेस चाहिए। ये है भाई ग्रीन वाला, यही है ना, चलें कोई बोल के देखें वहाँ पे कैम ऑन है या उसको ऑन है। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, सही है गुड।
नहीं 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 इसको मूव नहीं करना पीछे वाह क्या जूद
सदा तेरा, वह क्या जूद करम है शहबत तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा, धारे चलते है अता के वो है कतरा तेरा, धारे चलते है अता के वो है कतरा तेरा, तारे खिलते है सखा के वो है दर्रा तेरा, फर्श वाले तेरी शौकत का उलू क्या जाने, आका फर्श वाले तेरी शौकत का उलू क्या जाने, उस रवा अर्श पे उड़ता है परेरा तेरा, उस रवा अर्श पे उड़ता है परेरा तेरा, मैं तो मालिक ही कहूँगा के वो मालिक के हबीब, मैं तो मालिक ही कहूँगा के हो मालिक के हबीब, यानी महबूब मुहिब में नहीं मेरा तेरा, तेरे कदमों में जो है गैर का मुँह क्या देखे, आहा तेरे कदमों में जो है गैर का मुँह क्या देखे, कौन नजरों पे चढ़े देश के तलवार तेरा, कौन नजरों पे चढ़े देख के तलवार तेरा, वह क्या जो दो करम है शहबत तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। سبحان الله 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 السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم
مدنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى لقد رأى من آيات ربه الكبرى بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا أقصى الذي باركنا حوله لنوريه باركنا حوله لنوريه من آياتنا إنه هو السميع المصير صدق الله العظيم The woman we have all been waiting for, names up, will enlighten us with a lecture on Isra and Miraj, and also we'll have a dua and salam after that. I have a humble request. Some of us are not covering ourselves all the way in the mask. Please ensure that the mask is covering your mouth and your nose, please. It'll help each other. Thank you. I would like to request Naimisa to come to take the podium. And
المجد والغلا والهيبة والسنة والكبرياء والغلا خالق الأرض والسماء فالك الحمد والنوى مالك يوم النشر والجزاء ماهر الذنوب والخطا سوى الله المؤمن ولا يمكن عالم ما كان وما يكون والأفئدة والعيون سرور القلب المحصول نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ولا نت له ولا ذك له ولا والد له ولا ولد له ولا ولد ولد جلد جسد يصب صعوب عليه تلا ولا وسيم جسيم عظيم عظيم ناظم مناظم له ولا مناظر له ولا مناظم له ولا مقابل له ولا مساوي له ولا جسيم جسم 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 لا ولا قسيم قسم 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 لا ولا فريق فر كفر كلا ولا مثيل مثل مثال لا ونشهد أن لا إله إلا الله وأن ربوبيته وملوكيته وملكه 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 وشمسه وقمره وأرضه وسمعه وسمعه وحده وراه ومبره ومنزه ومولى بالجلال وحده من يشرك به في ذاته وذاته وحياته وصفاته وألوانه وكلامه متفردا متبكرا متنبرا متنصرا وعليه اللعنة والوبال ونشهد أن سيدنا وسيد ساداتنا وسيد ركعتنا وسيد جماعتنا وسيد لطافتنا ونورنا ونور ديننا ونور دنيانا ونور آخرنا ونور صدورنا ونور قبورنا وجميلنا وأجملنا وشفيقنا وأشفقنا وكريمنا وأكرمنا ورفيقنا وأرفقنا وأميمنا ويامنا وغوثنا ومغيثنا وغيثنا وغياثنا وعوننا ومهيننا وعيننا وأعياننا وملجانا ومروانا ومولانا محمدا صل على محمد وعلى آل محمد صل على حال محمد صل على قال محمد صل على منال محمد صل على جمال محمد صل على جلال محمد صل على قبال محمد صل على مال محمد صل على نوال محمد صل على نقل فضل وصل اصل محمد صلی علی بیان قرآن فرقان عثمان ابن عفان محمد صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اعوذ باللہ السمیع العلیم العظیم الحفیظ الوجل کریم وسلطان القدیم من الرجس الخبیث المخبث الشیطان اللعین الرجیم وقبیله ونفقه ونفسه وحمزه بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان الذی سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محمد وعلى محمد وصحابه محمد وبارك وسلم ہے عرش بری پر جلوہ فگن محبوب خدا سبحان اللہ ہے عرش بری پر جلوہ فگن محبوب خدا سبحان اللہ ایک بار ہو دیدار جسے سو بار کہا سبحان اللہ جب حضور چلنے لگے سفر طویل ہے ہیرات برک آپ کی سواری اور نظر ایک یار تھا برسوں کا سفر سفر بہت لمبا تھا سواری بھی پریشان ہے اور نظر بھی کینٹیٹی بھی رہی ایک ہیرات نظر اور برک ایک یار تھا برسوں کا سفر لیکن ہوا کیا راکب حضور پاک مرکب وہ براد راکب نے کہا
अल्लाह वनी मरकब ने कहा सुभान अल्लाह। राकिब अल्लाह, अल्लाह गनी है, वो किसी का मोहताज नहीं है, बस वही पूछाएगा जहां जाना है। राकिब ने कहा अल्लाह गनी मरकब ने कहा सुभान अल्लाह। तालिब का पता मतलूब को है, तालिब अल्लाह ताला चाह रहा है कि हुजूर आए, मुलाकात का मुश्ताक है, एक खास मकाम पे जिसे मकाम नहीं कह सकते। तालिब का पता मतलूब को है, मतलूब है तालिब से वाकिफ। तालिब का पता मतलूब को है और मतलूब है तालिब से वाकिफ। ये वाकिफ इसलिए कि वो किसी को मालूम नहीं है। तालिब का पता मतलूब को है, मतलूब है तालिब से वाकिफ। अगला जुमला साहिब ज़ौक लोगों के लिए, पर्दे में बुला के मिल भी लिए पर्दा भी रहा सुभान अल्लाह। पर्दे में बुला के मिल भी लिए पर्दा अब्द कहां। अब फर्क करो तुम, है अब्द कहां माबूद कहां, मेराज की शब है ये राज नेहा। बात खत्म करते हैं, दो नूर हिजाबे नूर में थे, तुम फर्क नहीं कर सकोगे। बस यही जुमला बोल देते हैं कि दो नूर कद जाकुम मिनल्लाही नूर, मोहम्मद मुस्तफा भी नूर, अल्लाह नूर समावाती वल्लाद, अल्लाह भी नूर, दो नूर ही जाबे नूर में थे खुद रब ने कहा सुभान अल्लाह। दो नूर ही जाबे नूर में थे खुद रब ने कहा सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा अल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु वस्समीउल बसीर। सदकल्लाहुल अज़ीम। ग्रामी कदर वाजिबुल एहतराम बुजुर्गो, और जितने हमें चैनल पर सुन रहे हैं बच्चे और पाक दामन बीबियों, अल्लाह तबारक व तआला जल्ला शानहु का लाख लाख शुक्र है कि जिसने हमें अशरफुल मखलूकात इंसान पैदा फरमाया। अशरफुल मखलूकात इंसान पैदा फरमा के अपने प्यारे महबूब तालिब मतलूब आखा इनामदार मदनी ताजदार ताजदार अरब अजम फ़ख्र बनी आदम आदम हादी व सबुल खैर रसूल अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से पैदा फरमाया। आज की रात ऐसे ही है जैसे मिसाल है, मिसाल पूरी नहीं होती, उसे कहते हैं शबा मुशबा बही में पूरी मुताबकत नहीं है, चीज़ लेते हैं वजह शबा लेते हैं। आज की रात ऐसे ही है जैसे आपके बेटे ने बहुत बड़ी डिग्री ले ली हो और आप लोग उसकी खुशी में शरीक हुए हैं और लोगों को बुलाया, आपके यहाँ उसे ग्रेजुएशन कहते हैं। या तकरीर चलाएं या खाना चलाएं, मुझे किसी चीज़ में मसला पैदा नहीं होता, सिर्फ इसी में जब मैं तकलीफ कर रहा हूँ। मैं
दुरूद शरीफ बुलंद करो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम। आज की रात ऐसे ही है जैसे ग्रेजुएशन डिग्री मिली है, तोहफा मिला है और आपने बुलाया और आप खुशी का इजहार कर रहे हैं। लेकिन आपका बच्चा जो ग्रेजुएशन जिसने करा है या डिग्री ली है वो दुनिया की है, बहुत बड़ी डिग्री होगी, खत्म हो जाएगी। लेकिन जो मकाम मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम को मिला है वो किसी नबी को भी नहीं मिला। तो आप लोगों का आकर आज की रात खुशी का इजहार करना, ये इजहार इस बात पर दाल है कि आपको मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी मोहब्बत है उनसे। और आज की रात कोई इबादत की खास फर्ज नहीं की गई। क्यों? जिस दिन खुशी का दिन होता है वो छुट्टी का दिन होता है, वो छुट्टी का दिन होता है। अब खुशी के दिन में भी काम लगा दिया जाए, नहीं आज कोई काम नहीं है, लेकिन फिर भी अगर कोई काम करता है तो नजरों में जचता है कि यार आज सब लोग खुशी में थे ये फिर भी काम कर रहा था। अल्लाह ताला ने अपने नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आज की रात वो डिग्री अता फरमाई, वो मकाम अता फरमाया है जो किसी नबी को अता नहीं फरमाया। ये वाकया जो है इसके अंदर बहुत सारे असबाक हैं। इसे सूरह नजम में बयान किया गया, इसे 15वें पारे में भी बयान किया गया, 15वें पारे में इसे एक आयत में जगह दी गई। कारी साहब ने तिलावत की, मुदस्सिर साहब ने, सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही, पाक है वो जात जो ले गई अपने बंदे को लैलन, ये जो लाम दो जबर है ना, ये दो जबरें रात के थोड़े से हिस्से में ये सारा सफर हुआ है, रात के थोड़े से हिस्से में। इसकी स्टार्टिंग मिनल मस्जिद अल हराम इला मस्जिद अल अक्सा है, ये वो जो दुनिया का सफर है, दुनिया की जो सैर है ये उसको बयान किया, आगे का नहीं क्योंकि आगे का हमें पता ही नहीं है। तो कहा मस्जिद हराम से शुरू हुआ और मस्जिद अक्सा तक, ये दुनिया के बारे में बताया जा रहा है, इसलिए कि आप सब लोगों ने जो देखा होगा आपको वही बताएंगे। तो कुफार ने बैतुल मकदस को देखा हुआ था, अब उनको वही बताना है जो उन्होंने देखा हुआ है, उसी का तस्करा यहां किया गया। मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम, आपने जो पहला सफर किया वो आप बुराक के ऊपर बैठे हैं, बुराक का पर बैठकर आप बैतुल मकदस तक गए हैं। बैतुल मकदस से जब आपका अगला सफर है वो आपने एक सीढ़ी पे तय किया है, उसे कहते हैं मेराज। मेराज का माना सीढ़ी जिसके ऊपर चढ़ के आप छत में जाते हो, वो मेराज उस पर किया। फिर आगे आपको एक और सफर, एक और सवारी मिली, यानी आपने फरिश्तों के परों पर सफर किया है। फिर आप सिदरतुल मुंतहा तक पहुंचे हैं, फिर उसके आगे आपको एक और सवारी मिली है, वो सवारी रफरफ है, फिर रफरफ भी छूट गया है, उसके आगे मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कदमों पर सफर कर रहे हैं। आप सोचिए, एक चीज ध्यान में रखिएगा, जब आप चले मक्का से तब आप बुराक पर थे, सवारी आपकी 186,000 माइल पर सेकेंड थी, क्योंकि हजूर फरमाते हैं यादा खुद पाहू इंदा अक्सा तरफ ही, मुझे जो सवारी दी गई युकाल लहु बुराक, उसे कहते हैं बुराक। बुराक निकला बर्क से, बर्क कहते हैं बिजली को, बिजली की रफ्तार खुद बताई यादा खुद पाहो इंदा अक्सा तरफ ही, जहां वो कदम, जहां उसकी नजर वहां उसका कदम। तो मेरा तो ख्याल है कि जब हुजूर चले होंगे मेराज के लिए तो बस एक ही कदम उसने उठाया होगा और आप जरूसलम में पहुंच चुके होंगे। ये रफ्तार पहली है, बहुत ढीली और माठी रफ्तार है ये सबसे, इस सब शहर के अंदर सबसे स्लो रफ्तार 186,000 माइल पर सेकेंड, ये सबसे स्लो रफ्तार है इस शहर के अंदर। इसके बाद इससे तेज रफ्तार जब आप जरूसलम से ऊपर जाने लगे, वो सीढ़ी की रफ्तार, फिर उससे तेज रफ्तार जब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परों पर बैठ कर गए हैं, फिर उससे तेज रफ्तार जब रफ रफ पे बैठ के गए हैं, ये सारी रफ्तारें आप मिला
तो सबसे तेज रफ्तार जब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिदरतुल मुंतहा से आगे जाने लगे, अब आप अपनी रफ्तार से चलने लगे, तो किताबों वाले लिखते हैं कि भाई जब आप अपने कदमों से चलने लगे तो एक कदम उठाकर जब आपने रखा तो इतना सफर तय हो चुका था जितना आपने मक्के से लेकर सिदरतुल मुंतहा तक चला है। अब आज रफ्तार है हमारे नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। सरकार ने बड़ी चीजें देखी है, रास्ते में हर चीज का मुआयना करते गए हैं और बताते भी गए हैं कि मैं कहां कहां से गुजर रहा हूं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी ईशा का टाइम, इसी तरह आप इसी टाइम पे आप लेट गए हैं, यूं चादर आपने अपने चेहरा अनवर पर रखी है। रब ताला ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजा और निजाम सारा रोक दिया दुनिया का। क्यों? इसलिए कि आप पढ़े लिखे लोग हैं, आप देखते हैं कि आसमानों पर जब चाहते हैं आप तो चीजें घूम रही हैं, पत्थर चल रहे हैं, बड़ी अशिया हैं, तो सारों को रोक दिया गया। तुम भी रुक जाओ, सूरज तुम भी रुको, चांद तुम भी अपनी रफ्तार को रोको, हर शय को रोक दिया गया, ये शय रुक गई सब। अब हमारे नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर आओ। आपने कभी देखा जो इंडिया पाकिस्तान या बांग्लादेश के लोग हैं, हमारे यहाँ जब कोई बादशाह आ जाता है ना, हम बचपन में जब स्कूल पढ़ते थे तो कहते थे भाई रोक दो, आज छुट्टी है, स्कूल बंद कर देते थे, आज छुट्टी है, अदारे सब बंद कर दिए, आज छुट्टी है, तो सड़क भी बिल्कुल ब्लॉक होती थी, कोई सड़क के ऊपर नहीं जा रहा होता था, वो मखसूस जो एक रोड है। अब पूछते थे भाई आज ये अदारे क्यों बंद हैं, आज स्कूल क्यों बंद हैं, ऑफिस क्यों बंद हैं, ये ट्रैफिक क्यों बंद है, तो तब हमें बताया था, कहने लगे शाह फैसल आ रहा, तो तब हमारे पाकिस्तान में वो आया था। तो शाह फैसल जब आया था सऊदी अरब का बादशाह हमारे मुल्क के अंदर, तो सड़क बंद थी, स्कूल्स बंद थे, अदारे बंद थे, सारी चीजें बंद थी, बोले सब बंद करो, शाह फैसल की सवारी यहां से जो है वो गुजरेगी क्योंकि बादशाह गुजर रहा है। तो अब बात तो कुछ तो लोग तो समझ गए होंगे, कुछ को समझाना चाहता हूं कि जब शाह फैसल गुजरे तो लाहौर के अदारे बंद, लाहौर के स्कूल बंद, लाहौर के ऑफिस बंद, लाहौर की सड़कें बंद, ट्रैफिक बंद, हर शय बंद, क्योंकि यहां से उसकी सवारी गुजरेगी। मैं आज की रात, यानी आज की रात रब ताला की तरफ से हुक्म है, आज रफ्तार सूरज की बंद, आज चांद की बंद, जमीन की रफ्तार बंद, हर शय को रोक दो, आज हमारे मोहम्मद मुस्तफा की सवारी गुजरेगी, हर शय को रोक दो, क्योंकि ये हमारा महबूब है, आज इनकी सवारी गुजरेगी, मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सवारी आए। अब जैसा आदमी होता है ना वैसी सवारी आती है, कोई आम बंदा हो तो टूटी फूटी वैसे ही साइकिल भेज देते, जाओ यार इसको ले मोटरसाइकिल भेजो, वो अमीर आदमी हो आपका ठीक ठाक रिश्तेदार हो तो अमीर साहब बोले कि बेंटली भेजो भाई इसके लिए, अब वो बेंटली में बैठ कर आए। दिलदार साहब आम को बंदा हो, जाओ यार तू ले आ, कोई खास आदमी हुआ तो बोले कि जो आज मैंने नई गाड़ी ली है ना वो भेजो इसके लिए, तो भाई जैसा अगला आदमी वैसी उसकी गाड़ी। अब अमेरिका का सदर आ रहा हो तो क्या इंडिया का बादशाह जो है वो वैसी गाड़ी भेजेगा? नहीं, वो गाड़ी खास किस्म की होगी, उस गाड़ी के ऊपर बुलेट का असर नहीं होता, उस गाड़ी को उसका सिस्टम खुद कंट्रोल करते हैं। तो भाई जैसा आदमी वैसी गाड़ी। अब तुम सोचो कि जब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैर करने जा रहे हैं, अब उनके लिए गाड़ी कैसी भेजी जाए? अगर उनके लिए तुम्हारे अदारों से गाड़ियां ली जाए तो ये गाड़ियां जो है ये सफर इतना तेज कर नहीं सकते, बहुत तेज आपके पास गाड़ियां हैं लेकिन नबी को जल्दी जाना है, अब सवारी भेजो, चलो ढूंढो सवारी कहां से लेंगे। सबसे महंगी गाड़ियां इस टाइम दुबई से मिलती हैं। आप सोच लोगे अमेरिका से? नहीं, अमेरिका वाले गरीब आदमी हैं, ये दुबई से मिलेगी आपको। जो गाड़ी पूरी दुनिया में एक ही गाड़ी थी, मैं उसको तलाश करने लगा, वो दुबई में मिली। देखा आपने कितने गरीब लोग हैं, अमेरिका में नहीं मिली वो गाड़ी, हमें मिली तो दुबई में मिली। तो आप गाड़ियां ढूंढोगे तो आपको वहां जाके मिलेगी। अब हमारे नबी सैयदुल अंबिया हैं, आपके लिए गाड़ी ढूंढना या दुनिया से नहीं ढूंढेंगे, आपने सफर आसमान का करना है, आपने बहुत तेज जाना है, तो जिब्रील अलैहिस्सलाम से कहा जाओ हमारे नबी के लिए सवारी ढूंढो। जिब्रील अलैहिस्सलाम जन्नत में गए, सवारियों को देख रहे हैं, वहां टॉप की सवारी है, आपने देखा कि कोने में एक सवारी यानी बुराक जो है वो रो रहा है। जिब्रील अलैहिस्सलाम करीब गए, कहने लगे तुम क्यों रो रहे हो? कहा मुझे हमें मालूम हुआ कि मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेने के लिए यहां से सवारी जाएगी, लेकिन तुम तो वो लेकर जाओगे ना जो बड़ी तेज तरार होगी, तुम तो वो लेकर जाओगे ना कि जो बड़ी मोटी ताजी होगी, तो मैं इसलिए रो रहा हूं कि काश के मेरी बारी आए
मेरी पुश्त पर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम सवार हो, तो जिब्रील अलैहि सलाम फरमाने लगे तुम ही जाओगे, जो नबी की याद में रोते हैं वही उनके मुकाम पे पहुंचते हैं, वही उनके कदमों में पहुंचते हैं, उन्हीं को नसीब होती है। ये पजीराई उसी सवारी को लेकर आए। लेकिन आप देखिए, हम तो सिर्फ किताबों की औराद से ही जा सकते हैं। जिब्रील अलैहि सलाम आ रहे हैं, बुराक आपने हाथ में उसका लजाम पकड़ा हुआ है, ऊपर नहीं बैठ रहे। आपके पास गाड़ी हो, मोटरसाइकिल हो, आप ऊपर बैठो, पैदल आ रहे हो जी, मोटरसाइकिल है भाई, मोटरसाइकिल है तो ऊपर बैठ जाना भाई, इसको चला के ले जा। आपके पास सवारी है, बहुत दूर जाना है, आप इसके ऊपर बैठ जाए, इसे इस्तेमाल करें। लेकिन जिब्रील अलैहि सलाम जन्नत से सवारी लेकर आ रहे हैं, लजाम उसका पकड़ा है, जिसको लगाम कहते हैं, लजाम पकड़ा है, खुद अपनी परवाज कर रहे हैं, बुराक पे वो नहीं बैठ रहे। मैं बहुत तलाश करने लगा तो मुझे एक दिन ऐसी चीज नजर आ गई, वो दिमाग में घूमती रहती है चीजें, इसलिए मैं माजरा चाहता हूँ। वो तकरीर जब मैं कर रहा हूँ ना तो सिस्टम जुड़ा होता है वो, मैं इसलिए माजरा चाहता हूँ, तो इसलिए आप खामोशी से सुन लिया करें थोड़ा सा। मैं इसी तरह सोचता रहता हूँ ये चीजें, किसी मुल्क में जाऊं या किस जगह बैठा हुआ हूँ, इवन के दिमाग चलता ही रहता सोते हुए। मैं एक दफा आ रहा था, ये बागबानपुरे की बात है जो पाकिस्तान में रहने वाले हैं, शालामार से मैं आ रहा वापस, वाली साहब ने मुझे किसी काम के लिए भेजा। वहां उस दौर में घोड़िया होती थी, रास्ते में दुकान थी एक शालामार बाग के दरवाजे के साथ ही, तो वो उसकी घोड़ियां बहुत मशहूर थी। उस बंदे को मैंने देखा, वो जबरदस्त व्हाइट कलर की घोड़ी, माथे पे भी निशान, क्या खूबसूरत उसके बाल, पांव के ऊपर निशान लगे हुए, तो सजी हुई जेवर होता है उन घोड़ियों के ऊपर सजी हुई, खुद वो साइकिल पे था, घोड़ी की लजाम उसने हाथ में पकड़ी हुई, खुद साइकिल पे जा रहा। अब मैं उसको सोच रहा हूं, यार घोड़ी इतनी टॉप की, जेवर उसके ऊपर लगा हुआ, बेहतरीन खूबसूरत व्हाइट कलर इसका, बाल इसके प्यारे, ये ऊपर क्यों नहीं बैठ रहा? तो करीब जाके पूछा, भाई तू खुद साइकिल पे है, इस घोड़ी के मजे ले। कह लगा नहीं, हम इस पे नहीं बैठ सकते, इसके ऊपर दूल्हा बैठेगा, हम नहीं बैठते, ये दूल्हा के लिए घोड़ी है। मेरे जहन में एकदम बात आ गई, जिब्रील अलैहिस्सलाम जब जन्नत से चले, आप बुराक की लजाम पकड़ के आ रहे हैं, बुराक के ऊपर नहीं बैठते, ऐ जिब्राइल अलैहिस्सलाम आप बैठिए ना, बुराक के ऊपर बैठे। तो जवाब आया, हम नहीं, कायनात का दूल्हा बैठेगा इसके ऊपर, हम इसमें नहीं बैठ सकते। जिब्रील अलैहिस्सलाम नीचे आए, 70,000 फरिश्ते, उस दिन फरिश्तों का निजाम भी धर्म भरम, सब छुट्टी, जिब्रील अलैहिस्सलाम, मिकाईल अलैहिस्सलाम, इसराफील अलैहिस्सलाम, हर एक के साथ 70,000 फरिश्ते हजूर के घर के बाहर यूं खड़े हो गए। अब मसला जगाएं तो जगाएं कैसे? आपके यहां भी सिस्टम है जगाने का, आप बेल करते हो, आदमी जाग जाता है, दरवाजा खटखटाते हो, आदमी जाग जाता है, लेकिन ये हुजूर को ऐसे नहीं जगाएंगे कि ये ठक ठक दरवाजा खटखटाए, नहीं, बाहर खड़े हैं और जिब्रील अलैहिस्सलाम ने सर पे ताज पहना हुआ है। किधर आए हैं ये जिब्रील अलैहिस्सलाम? इमाम हैं, फरिश्तों के सरदार हैं, आज ताज पहनकर आए हैं। मेरे नबी की बारगाह में 24,000 मरतबा कमोबेश आए। जिब्रील अलैहिस्सलाम बहुत कम आते हैं, नबियों के पास भी बहुत कम आए हैं, सबसे ज्यादा आए हैं हमारे नबी के पास 24,000 मरतबा, लेकिन आते थे तो सर पे ताज नहीं होता था, ये ताज होता है, याद रखिएगा, हुजूर ने फरमाया था ये तीजान है, ताज है, अरबियो जब तक ये तुम्हारे सर पे ताज रहेगा तुम्हारी इज्जत रहेगी। आज देख लो, अरबियों ने ये ताज उतार दिया, पूरी दुनिया में जलील हो रहे हैं, ये इनकी जिल्लत की पहली निशानी है, याद रखना ये। तो ताज जब इन्होंने पहना था तब तक ये मुअज्जज थे जमाने में, ताज इनके सर पे होता था, तो ताज पहनकर जिब्रील अलैहिस्सलाम आए, बाहर खड़े हैं, अल्लाह से अर्ज करते हैं, मालिक मैं दरवाजे से जाऊं, किस तरफ से सरकार को जगाऊं? आपको, आप छत को क्रॉस करके अंदर आ गए। हदीस में यही लिखा है कि आपने छत को क्रॉस किया, हदीस में लिखते हैं कि उन्होंने छत को जो है वो फाड़ा, वो लफ्ज़ फाड़ा आता लेकिन लफ्ज़ फाड़ा नहीं, उन्होंने क्रॉस किया। क्यों? लाइट को किसी चीज में जाने के लिए फाड़ना नहीं पड़ता, वो क्रॉस करे तो गुजर जाती है अंदर। ये जैसे उसकी अदना सी एग्जाम्पल, ये मेरी आई साइट है, ये आई साइट लाइट है, मैं इसके ऊपर ग्लासेस ये हमें आबिद भाई ला के दिए थे, ये देखो ये शीशा आगे है, अब मैं आंख बंद करता हूं, ये मैंने देखा वो लाइट क्रॉस करके गुजर गई, शीशा टूटा नहीं, ये एक आम एग्जाम्पल है। तो जब इसने शीशे को नहीं तोड़ा तो जिब्रील अलैहिस्सलाम तो लाइट की जबरदस्त किस्म है, अब वो दीवार को फाड़ने की नहीं, वो यूं क्रॉस किए अंदर चले गए। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेटे हैं, अब यूं पांव की तरफ खड़े होकर यूं अब सोच रहे हैं कि मैं सरकार को कैसे जगाऊं, क्या चादर हटा दूं या मैं यूं जिस्म को हिला दूं, मैं उठाऊं तो कैसे उठाऊं? अल्लाह की तरफ से आर्डर आता है,
कबील कदम ही है। ए जिब्रील अपने लब नबी के कदमों पे लगा दो। अब जिब्रील अलैहिस्सलाम ने ताज समेत यूं झुका के सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पांव मुबारक पे लब लगाए। अब सारे फरिश्ते देख रहे हैं कि हमारा जो इमाम है आज ताज पहनकर सैयदुल अंबिया के कदमों को चूम रहा है। तो मालूम यह हुआ जो फरिश्तों का इमाम है वो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदना गुलाम है। जगाया सरकार ने यूं कपड़ा हटाया, जिब्रील किधर? अर्ज की या रसूल अल्लाह, रब मुश्ताक है आपका, आप चलिए। हुजूर उठे, आप फरमाते हैं मुझे हतीम में लेकर गए। हतीम वो जो अलग सा टुकड़ा है, वो पहले काबा खाना काबा के अंदर होता था, वो मिजाब रहमत के नीचे हल्का सा ना यूं, आप उसमें नमाज भी कभी पढ़ते हो, वेट करते रहते हो जगह मिले तो जल्दी से दो नफिल पढ़ ले। वो हतीम में लेकर गए, वहां जाकर लेजर का इस्तेमाल सबसे पहले हुआ। यूं जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उंगली की, शुआ निकली, आपका सीना यहां से लेके यहां तक चौक कर दी। ये लेजर का इस्तेमाल है सबसे पहले। आज आप किडनी से स्टोन निकालते हो लेजर से, कोई बड़ी बात नहीं है। आपकी आंखें, ये वाकया मेराज आपके लिए था। इसके अंदर सिर्फ यही नहीं है कि तुम आयतें पढ़ लो और घर बैठ जाओ, ये साइंसदानों के लिए था, ये फलासफर के लिए था, ये वाइजीन के लिए था, ये तुम सबके लिए था कि तुम अपने अपने फील्ड के लिहाज से इसके ऊपर गौर करते। ये लेजर का इस्तेमाल हुजूर फरमाते मेरा यहां से लेकर बैली बटन तक मेरा सीना चौक कर दिया, दिल बीच में से निकाल दिया। दिल निकाला फरमाते मैं देख रहा हूं, लो क्या टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल है, मैं देख रहा हूं, मेरे दिल को भर दिया। जो है सैयदुल अंबिया उसके दिल को किस चीज से भरना है भाई? नहीं, ये जरूरी होती है। जब आपने स्पेस का सफर करना हो, आपकी 6 महीने की ट्रेनिंग होती है, $2 मिलियन लगता है आपका। आप में से किसी के पास हो तो जरूर चाहिए, अभी सस्ता नहीं है। हो सकता है कि 10-12 साल के बाद $10,000 लगे और आप चांद पे चले जाओ, हो सकता है सस्ता हो जाए, लेकिन अभी सस्ता नहीं। वो क्या होता है, आपको 6 माह की ये ट्रेनिंग देते हैं। आप जाए ह्यूस्टन, ह्यूस्टन जाकर नासा में पैसे जमा करवाएं, पहले अपनी एबिलिटी बताओ कि क्या हो तुम, तुम्हें वो ट्रेनिंग देंगे, कभी तुम्हें पानी में डोब देंगे, कभी तुम्हें वो ऐसा रखेंगे, अजीब किस्म की तुम्हारी हालत कर देंगे वो 6 महीने के अंदर अंदर, फिर तुम्हें कहेंगे कि आप स्पेस में जा सकते हो। तो आप स्पेस में 6 दिन के लिए सिर्फ जाएंगे और आपका अच्छा बड़ा पैसा लग जाएगा। इस रोशनी में जुमला सुनिए, अब सरकार ने स्पेस में ही सिर्फ नहीं जाना, ये नासा वाले तो वहां तक जा ही सकते, सरकार ने कई आसमानों को क्रॉस करना है, आपने कई चीजों को क्रॉस करके जाना है और बड़ी स्पीड से जाना है। इसलिए आपने देखा वो खलाई शटर जो होता है जो नासा से ऊपर जाता है उसके ऊपर एक खास किस्म की श्रॉमिक लगती है, क्योंकि जब एयर फ्रिक्शन होता है तो उसको आग लग जाती है, उसका 1000 डिग्री उसका टेम्परेचर हो जाता है। ये सारी चीजें जहन में रखने के बाद आप देखो हमारे मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो दिल निकाला गया है, बाहर से कुछ नहीं, सब चीजें अंदर से भर डाली गई हैं। कैसे तब्दीली करनी है, कैसे जाना है, एयर फ्रिक्शन से कैसे बचना है, सारा कुछ मुकम्मल हुआ। सरकार फरमाते मैं उठा, मेरी सवारी मेरे सामने लाई गई। तो बुराक जब आपके सामने आया, तो सवारी जब लाई जाती है ना तो सवारी का नंबर होता है, तो ये याद रखिएगा नंबर दोनों साइडों में से एक साइड पे होना जरूरी है, वरना पुलिस वाला आपको रोक लेगा। ज्यादातर आप पीछे लगा लेते हो, लेकिन नंबर प्लेट आगे लगी हो तो भी बच जाओगे, पीछे लगी हो तब भी बच जाओगे, दोनों में से किसी जगह ना लगी हो पुलिस वाला आपको रोक लेगा, वो बाद में पता चले क्या वजह है। मैं बड़ा परेशान कि सरकार की सवारी आई तो नंबर प्लेट किधर थी, तो सवारी बुराक है, बुराक बरक से निकला है। तो इमाम नासाफी ने लिखा है कि जब हुजूर की सवारी आई तो उसके माथे में लिखा हुआ था मोहम्मद रसूल अल्लाह। अब आप कहेंगे ये कौन सी नंबर प्लेट है, ये समझ गए मीर साहब, समझ गए जरा, आपको ना समझ आए भाई, जो अमीर आदमी है वो अपने नाम की नंबर प्लेट लगवाता है। पाकिस्तान में हम देखते थे शाह नंबर 1, शाह नंबर 2, शाह नंबर 3, वो मैंने कहा ये कौन सी नंबर प्लेट है, बोले जी पैसे जेब में हो तो यही नंबर प्लेट है। आपकी जेब में पैसा है तो अमेरिका में नंबर प्लेट में नंबर नहीं होगा, 4716 नहीं होगा, पीछे लिखा हुआ होगा जो भी आप लिखवाना चाहते हो, पैसे दो पता चलेगा ये अमीर है। तो जिसके पास $1 मिलियन हो उसकी नंबर प्लेट उसके नाम की होती है, तो जो मोहम्मद मुस्तफा जन्नत का मालिक है उसकी गाड़ी पे भी नंबर प्लेट उसके नाम की होगी, मोहम्मद रसूलुल्लाह, माथे पे लिखा हुआ है मोहम्मद रसूलुल्लाह। अब सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठने लगे तो आपकी आंखों में आंसू आ गए। लो आज तुम जमा हुए हो, कहीं तो आए नहीं होंगे, आपको कह रहे होंगे छोड़ पड़े क्या करना है, ये तो जरूरी है,
ये कहाँ लिखा हुआ है तो उसको बताया करो, जहाँ तेरे अब्बे का नाम लिखा हुआ है वहाँ ये नीचे लिखा हुआ है। उसको लाज नहीं बताया। अब वो पूछेगा मेरे अब्बा का नाम कहाँ लिखा हुआ है, बोल बुखारी शरीफ में से निकाल, अब फंस जाएगा। आज जो तुम आ गए हो ना, तो सुन लो, कोई अल्लाह के घर में नहीं आता, आज आए हो कोई ना कोई बात तुम्हें जरूर मिलेगी, सुनते जाओ तरा। हुजूर बुराक पे सवार होने लगे तो आंखों से आंसू आ गए। भाई ये तो ऐसे ही है जैसे किसी के पास लैम्बोर्गिनी आए, ऊपर बैठने लगे तो रोने लग जाए। भाई लैम्बोर्गिनी पे बैठ मजे ले, बुराक के सामने लैम्बोर्गिनी क्या शय है? लेकिन मेरा नबी बुराक पे बैठने लगा तो आंखों में आंसू आ गए। जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह से कहते हैं, या अल्लाह पाक, तेरा नबी रो रहा है, बुराक पे सवार हो, बुराक रेडी है, चले। जिब्रील अलैहिस्सलाम से रब ने कहा, पूछो मेरे नबी से क्यों रो रहा है, आंखों से आंसू आए। अर्ज की, या रसूल अल्लाह आप क्यों रो रहे? फरमाने लगे, मैं सवारी पे बैठने लगा तो मुझे अपनी उम्मत याद आई। लो ये उम्मत है जो मेराज में आती नहीं और नबी मेराज पे जाने लगा तो रो रहा है। अब पूछो क्यों रो रहे हो? उम्मत याद आई किस सिलसिले में आ गई? कहा, आज मेरे लिए तो सवारी आ गई, मैं जन्नत का विजिट करने जा रहा हूं, जब मेरी उम्मत कब्र से उठेगी तो कौन सी सवारी आएगी? ये अब्दुल सलाह से जाने लगेंगे तो इनके लिए कौन सी सवारी आएगी? तो आप जुमला सुन लो, और तुम्हारे लिए खुशखबरी है, आज डिग्री की खुशी में आने वालों, मकाम मिला है खुशी में आने वालों, आज तुमने वक्त लगाया, सुन लो, जिब्रील अलैहिस्सलाम के जरिए से ये बात पूछा दी गई, ए मोहम्मद मुस्तफा आप सवारी पे बैठ जाइए, कल कयामत के दिन जब आपकी उम्मत पुल सरात से गुजरने लगेगी, हम आर्डर देंगे जिब्रील को, ये अपने पर बिछाए और आपकी उम्मत गुजर जाए वहां से। आप फिक्र ना कीजिए सवारियों की, इनके लिए सवारी इनके जानवर होंगे, इनके लिए सवारी सैक्रिफाइस एनिमल्स इनके लिए पेश कर दिए जाएंगे, इनके लिए बड़ी सवारियां हैं, आप परेशान ना हो, आप सवार हो। हुजूर बुराक पे सवार हुए, आप फरमाते जब मैं सवार हुआ तो ये जैसे शॉक नहीं होते, तो पुराने जो होते थे हमारी कमानियां होती थी, तो लोड जब पड़ता था तो कमानी उसको जो है ना वो उठाती थी, आज भी ट्रकों में कमानी होती, अब वो शौक हो गए। वो क्या करते हैं, सबसे बेहतरीन इस वक्त क्या देंगे, मर्सिडीज के होते, आप बड़ी जितनी तेज चलाते जाओ वो पता नहीं चलने देती कि आप कैसे जा रहे हो। अभी जापान ने टैंक बना दिया, तुम मर्सिडीज को रो रहे हो, और चाइना ने टैंक बना दिया और ऊपर वो उसने कप रखा हुआ पानी का, टैंक हिल रहा, पानी नहीं गिर रहा। वो ये छोड़ो चीजें, मैं बताता हूं तुम्हें मेराज की रात क्या होगा, तुम क्या शौक बनाओगे, तुम ये चीजें क्या बनाओगे? हुजूर फरमाते हैं मेरी सवारी चलने लगी, रस्ते में अगर गड्ढा आगे आ जाता तो उसकी अगली टांगे लंबी हो जाती, अगर गड्ढा पीछे आता तो पिछली टांगे लंबी हो जाती। लाओ मर्सिडीज बराबर लाओ, तुम क्या लगाओगे कमानी है गाड़ी के अंदर? मैं हैरान हो गया, मैं कहा वाह या अल्लाह, तू कितना प्यार करता है अपने नबी से, सवारी को गाड़ी को ऑर्डर दे दिया, आगे गड्ढा आ जाए तो अगली टांगे लंबी करना, बैलेंस हो जाए, पीछे गड्ढा आए तो पिछली टांगे अपनी आप लंबे कर लेना। तेरी टांगे लंबी और छोटी कर सकता हूं, अपने नबी को तकलीफ नहीं दे सकता मैं। तो मुझे कोई भी सवारी का बताओ, जी फलां गाड़ी में बैठे तो पानी नहीं गिरता, सालन नहीं गिरता, तेज रेल चलती है, ये नहीं गिरता वो नहीं गिरता, ये था वाकया मिराज। इसलिए मौलवी उलामा बुजुर्ग आपको मिराज में बुलाते थे कि मुसलमान सोचे, इस तरह सोचे। अब बताओ अगर तुमने इस तरह सोचा होता तो पहली गाड़ी तुम बनाते ना, इस तरह सोचे ही हमने, हमने सोचा ठीक है यार एक वाकया है और उसको सुनो और चले जाओ, नहीं ऐसा नहीं, उसको सोचना है कि हमारी जिंदगी में हमें क्या फायदा देता है। मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलने लगे, इतनी तेज रफ्तारी से वो चला कि जिधर नजर पड़ती वहां कदम पड़ता। सरकार फरमाते हैं, मुझे लगता है कि ये वाया जॉर्डन का, अगर आपने सफर किया हुआ है तो जॉर्डन से जब एंट्री मारे ना आप इजराइल के अंदर, तो सबसे पहले क्या आता है, हजरत मूसा अलैहि सलाम की कब्र आती है। मैं इधर से गया था, उधर से नहीं आया, उधर से बड़ा मुश्किल हो जाता, इतना रोक लेते हैं, इतना रोक लेते हैं, 10-12 घंटे वहीं गुजर जाते हैं। आप अगर अमेरिकन पासपोर्ट है तो इधर से जाओ, तल अवीव से जाओ, आप अगर जॉर्डन से आते हो तो पहले मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र आती है। अब मेरे सरकार का जुमला सुनो, ये बुखारी शरीफ में हुजूर फरमाते हैं, मरर तो बे कब्र मूसा वहुवा काइमुन युसल्ली फी कब्रिही, मैं अपनी सवारी बुराक पे सवार होके जा रहा था, रस्ते में मैंने मूसा की कब्र देखी, मूसा अपनी कब्र में नमाज पढ़ रहे थे। आपकी गाड़ी कैमरी है उसको 100 पे चलाओ कहीं पुलिस से छुप के, 100, 200, 120 पे चलाने के बाद मुझे बताना रस्ते में आया क्या है, छुपा हुआ पुलिस वाला भी नजर आएगा आपको, वो आपको पकड़ लेगा, आपको टिकट दे देगा जब आप ह्यूस्टन जा रहे होंगे। तो आप कितने पे थे, 120 पे, 120 पे थे तो ओह ये किधर था, मैं तो देख रहा था ये कहां से निकला, यही जमल निकलेंगे ना, तो वो टिकट लेना ऐसे ही है जैसे ससुराल से चाय पीना है, और टिकट मिलती जरूर है जब भी बंदा डैलस का आए या डैलस से जाए।
वो लाजमी टिकट मिलती है। यार मैं आपसे पूछता हूँ, 120 पे जा रहे थे तुम, तुम्हें नजर नहीं आया छुपा हुआ पुलिस वाला मोहम्मद मुस्तफ़ा 186,000 माइल पर सेकंड की रफ्तार से जा रहे हैं, बता रहे हैं ये मूसा की कब्र है और मूसा नमाज पढ़ रहा है। अब यहाँ एक जुमला सुन लो यार, इतनी अजीम हस्ती है तुम बैठे हुए, जुमला सुन लो, आपके सामने तकरीर करना तो वैसे ही है लेकिन हाजिरी सही, मेरी भी हाजिरी लग जाए। लोग कहते हैं कब्रें खाली होती हैं, कब्रों पर मत जाया, तो पता नहीं वो किसकी कब्र पर जाते हैं, वो सिद्धा गंडा सिंह की कब्र पर चले गए, उसकी तो खाली होगी, किसकी कब्र पे गया था तू, किसकी कब्र पे गया था कि तुझे लगा कि कब्र खाली है। आ मेराज की रात मेरे नबी के मेराज को सुन, मोहम्मद मुस्तफा फरमाते हैं मैं अपनी बुराक पे बैठ के जा रहा हूं, और बुखारी की हदीस है, तेरा बाप भी इनकार नहीं कर सकता इस हदीस का। आप फरमाते हैं कि मैं जा रहा हूं, मैंने मूसा की कब्र देखी, मूसा को कब्र में देखा और नमाज पढ़ते हुए देखा, पता चला नबी और वलियों की कब्रें खाली नहीं होती, यही वह देखने वाला कोई हो ये नजर आएगा, सैयद साहब को नजर आएगा, आपको नजर आएगा, जो नजर वाला उसे नजर आएगा कि मोइनुद्दीन अजमेरी की कब्र में मोइनुद्दीन अजमेरी है, दाता अजमेरी की कब्र में दाता अजमेरी है, अब्दुल कादर गिलानी की कब्र में अब्दुल कादर गिलानी है। नहीं तो जाओ पूछो, मैं तुमसे पूछता हूं इंडिया वालों, तुम तो ये जानते हो कि ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी चिश्ती जब आए थे तो पहले लाहौर आए थे, ये राउट होता था जिसको रूट कहते हो तुम, ये राउट होता था, जो भी आता था खुरासा से वो पहले लाहौर आता था, उसको पाकिस्तान इंडिया तो होता नहीं था, वो पहले लाहौर आता था, लाहौर से फिर सीधा मुल्तान जाता था या यहां से राउट मार के वो बंबई चला जाता था, वो इधर घुसता था। तो ये जब लाहौर में आए हैं मोइनुद्दीन अजमेरी, आप 6 महीने रुके हैं दाता साहब की कब्र में, वो आप ही का शेर लिखा हुआ, गंज बख्शे फैज आलम मजहर नूर खुदा ना किसारा पीरे कामिल कामिल आला रहनुमा, ये किसने कहा था, मोइनुद्दीन अजमेरी चिश्ती रहमतुल्लाह ने। अब मुझे इतना बता देना कि इनको कब्र मिली कैसे, मैं इंडिया वालों से मैं पूछ रहा हूं कब्र मिली कैसे, ना मजार था ना मस्जिद थी ना इतना बड़ा हाता था, एक दरख्त था, दरख्त के नीचे कब्र थी, दरिया रावी करीब से गुजरता था, मोइनुद्दीन अजमेरी को कैसे पता चला कि दाता अजमेरी की कब्र है। तो तुम शायद जवाब ना दे पाओ, मैं भी ना दे पाऊं, हम ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी चिश्ती से पूछते हैं, दुनिया हमें कहती है कि कब्रों में कुछ नहीं होता, कब्रें खाली होती हैं। आप बताओ जब खुरासान से आए हो, मदीना से आए हो, बगदाद से आए हो, इंडिया जा रहे हो, रास्ते में 6 बार रुके हो, आपको किसने बताया कि ये दाता गंजबख्श अली अजमेरी की कब्र है। फरमाने लगे जब मैं एंटर हुआ लाहौर में, मुझे वहां से एक नूर आसमान पे जाता हुआ नजर आया, मैं समझ गया ये दाता की कब्र है। जिनको नजर आना उन्हें नजर आती है। तो तुम जब जाते हो तुम्हें ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी मिलते हैं अजमेर में, हम जब लाहौर में जाते हैं हमें दाता मिलते हैं लाहौर में, तो भाई हमें बता दे मोहम्मद मुस्तफा, जब देखने वाला हो तो कब्रें खाली नहीं होती, नबी और वली अपनी कब्रों में मौजूद होते हैं, तो मूसा अलैहिस्सलाम कब्र में नमाज पढ़ रहे हैं, हुजूर पास से गुजर के तेजी से चले गए सीधा बैतुल मक़दस गए। ये उस वक्त पूरा इलाका था, एक बड़ी बड़ी गाफ बास है, मैं जुमा में करूंगा अभी नहीं करता क्योंकि मुझे अब तकरीर जो है वो लपेटना है। सुनिए, वो एतराज़ ये है कि मस्जिद अक्सा तो अब बनी है, तुम कह रहे हो कि हुजूर मस्जिद अक्सा के, ये एतराज़ है, तो वो इसको मैं फिर किसी जुमे में कर दूँगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो पूरा एरिया है वहाँ मुख्तलिफ जगह है, अल्लाह का बड़ा करम हुआ, मुझे बड़ा शौक था वो जगह देखने का जहाँ हुजूर उतरे, जहाँ हुजूर ने बुराक बांधा, जहाँ हुजूर ने नमाज पढ़ाई, जहाँ हुजूर दाखिल हुए, वो अभी भी जगह हैं, ज़रूर जाना यार ज़िंदगी में, मरने से पहले कोशिश ज़रूर करना वहाँ जाने की। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आप सवारी से नीचे उतरे, जिब्रील अलैहिस्सलाम आगे बढ़े, आपके बुराक की लजाम को पकड़ा, लजाम को पकड़ कर वहाँ बांधा जहाँ ये यहूदी यूं यूं करके रो रहे होते हैं। आप इनको देखिएगा, अब ये पहले ओपन ही होते थे, अभी ओपन होते हैं, ये वहां रो रहे होते हैं। उसकी जो बैक साइड है ना, बैक साइड पे मस्जिद है, और वो जो बैक साइड है वो इन साइड है मस्जिद अक्सा की, और उसी मस्जिद अक्सा के अहाते के अंदर ही ये मस्जिद बुराक है, उसका नाम ही मस्जिद बुराक है। उसके अंदर जब आप एंटर होंगे, यहाँ दो पुलिस वाले बैठे होंगे, एक फिलिस्तीनी होगा एक इसराइली यहूदी होगा, देखो तो दोनों बैठे होंगे। मैं बड़ा परेशान हुआ कि ये यहाँ क्यों हुआ, वो इसलिए बाद में मुझे समझ आएगी, इसकी बैक साइड के ऊपर इनकी अपनी इबादतगाह है। अब उस इबादतगाह तक जाने के लिए इन्होंने बहुत बड़ा टनल बना दिया, जमीन के नीचे ही बना दिया, वहां से अब सीधा जाया करेंगे, बाहर से जाने की जरूरत नहीं, सीधे जाके निकलेंगे वो बॉल, वहां वो ये रोते हैं, बड़ी इबादत करते हैं और रोते रहते हैं। उसकी बैक बनती है मस्जिद बुराक,
मजदे बुरात में यूं हो के ऐसे नीचे सीढ़ियां ऐसे हो, पहले ऐसे फिर ऐसे नीचे, नीचे सीढ़ियों में जाए तो मस्जिद बस छोटी सी दो सफे ही होगी बमुश्किल, एक सब लंबी है एक छोटी है। तो जिस वक्त तरफ मुंह करके आप नमाज पढ़ते हो मेहराब, वह मेहराब में साथ में एक आपको रिंग नजर आएगा, अभी भी लगा हुआ है वो रिंग, इतना बड़ा लोहे का, वो निशानी है कि यहाँ मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बुराक को बांधा जिब्रील ने। उस मस्जिद उसको मैंने हाथ लगाया, चूमा, मैंने कहा या अल्लाह मेरे नबी की उम्मत को दर्जे बुलंद अता फरमा दे। वो रिंग जो है वो अभी भी है, जाना कभी ज़ियारत करना, उसकी बरकत लेने की कोशिश करना। वो मस्जिद बुराक बताती है कि मेरा नबी जागते हुए गया है। लोग कहते हैं जी सोते हुए गए हैं, अच्छा खुद सारे काम जागते करते हैं, नबी के सोते हुए करवा दिए। हुजूर कबूल है, हुजूर सोते हुए गए तो बस सोते हुए गए तो वहां रिंग कहां से बना हुआ? वो मस्जिद बुराक कैसे बनी हुई? उस मस्जिद बुराक की सीढ़ियों में बैठकर लोग कुरान पढ़ते हैं, उसके अंदर बैठकर नवाफिल अदा करते हैं। वो मस्जिद बुराक वहां बांधा, बांधने के बाद फिर वहां आगे चले। अब आप जब आप मस्जिद अक्सा जाएंगे तो मस्जिद अक्सा की ये अब जो मस्जिद अक्सा ये नहीं, इसके साथ है पुराना, उसमें जाइएगा, वहां एक मेहराब नजर आएगा। उस मेहराब में दो नफिल मैंने अदा किए, हज़रत अहमद तुम नबी, उस मेहराब में मेरे नबी ने खड़े होकर सारे नबियों को इमामत करवाई। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने सबको कहा आज इमामत मोहम्मद मुस्तफ़ा करवाएंगे। 1,23,999 नबी हुजूर के पीछे खड़े और अंधेरे में रोशनी। अभी हम लाइट ऑफ कर दें आप लोग परेशान हो जाएंगे, जबकि आप थोड़े हैं, आप जायद नहीं आए, थोड़े हैं। खुद सोचो 1,23,999 का मजमा अंधेरे में, नहीं नहीं अंधेरे में नहीं था। जब सूरज चमक रहा हो तो फिर लाइटों की जरूरत नहीं है, दियों की जरूरत नहीं होती। उस वक्त उन सब के अंदर सिराज मुनीरा मोहम्मद मुस्तफा चमक रहे थे, लाइट की जरूरत ही क्या है। सरकार ने जब नमाज पढ़ी दो रकतें पढ़ाई आपने, वो कौन सी नमाज थी? वो मजे वाली नमाज थी। आप ये बंदे पूछिए कौन सी नमाज पढ़ाई, असर की, शाम के, मगरिब, वो मजे वाली नमाज थी। मजे वाली नमाज का नाम नहीं होता, वो बंदा रब की मोहब्बत में पढ़ता है, वो रब की मोहब्बत में पढ़ी जाती है। नमाजें तो अभी नबी लेने जा रहा है। हजूर सल्लम ने इमामत सबको कराई, उसके बाद जलसा हुआ। ये अभी जो तुम सब बैठे हो ना, लोग पूछते हैं कहाँ लिखा हुआ है, कहाँ लिखा हुआ है, सुनो, सरकार ने इमामत करवाई। उसके बाद हर नबी ने, जो बड़े बड़े नबी, जब सारों की तकलीफ तो नहीं होगी, बड़े बड़े ने आकर अपनी अपने टाइम पर हुजूर की तारीफ की, रब की तारीफ की और मुबारकबाद दी कि आज आप वहां जा रहे हो जहां कोई नहीं जा सकता, ये है जलसा। तो आज तुम नबियों की सुन्नत अदा कर रहे हो, सारे अंबिया की सुन्नत अदा कर रहे हो, मैं भी उन अंबिया की सुन्नत ही अदा कर रहा हूं तुम्हें वाकया सुनाकर। फिर सब जब चले गए तो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सीढ़ी आई, सीढ़ी पे आप सवार हुए, पहले आसमान तक आप पहुंचे। पहले आसमान पे पहुंचे तो दरवाजा खटखटाया, कौन आना? जिब्रील। ओ आप जिब्रील हो, मम्माक कौन है आपके साथ? मेरे साथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्हें बुलाया गया है? हाँ उन्हें बुलाया गया है, लगता कोई खास गेट से, वरना ये पूछने की जरूरत नहीं। देखो हम गेट से बाहर देख लेते हैं, हमारे नबीद भाई हम नहीं पूछते, नबीद चाबी खोल देखो पक्का नमाजी है। बात समझ ना, आपके अब्बू आए अक्सर तो बच्चे देखते ही नहीं, ओ हम पों की आहट समझ गया अब्बल था, वो अल्लाह के बाद फिर भी देख लिया तो बच्चे खोल लेते। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम को कौन नहीं जानता, हर फरिश्ता जानता है, जमीन व आसमान के हर फरिश्ते जानते हैं, क्योंकि ये सरदार है। फिर पूछने की क्या जरूरत है? ये बुहारी में हदीस है, पूछने की क्या जरूरत है कि तू कौन है? कहा ना जिब्राइल, मैं जिब्रील हूं, मम्मा तेरे साथ कौन है? कहा मोहम्मद। कहा वो बुलाए गए? कहा बुलाए गए? ये पूछने की जरूरत क्या है? तो देखो तुम रोजाना अगर आप लोग काम करते हो, वर्जीनिया में काम करते हो, वाशिंगटन में काम करते हो, बड़े ऑफिस में काम करते हो, तो तुम लोगों को आइडिया होगा इस बात का, आप जब भी जाते हो आप रोजाना अपनी आईडी देते हो, रोजाना अपनी आईडी यूं शो करते हो। ये एयरपोर्ट पे आप जाएं, वो पता नहीं बेचारा 10 साल से काम कर रहा है, दूसरे दिन जाएगा फिर वो उसके आगे यूं रखेगा, फिर वो उसके आगे यूं रखेगा। तो कुछ दरवाजे ऐसे होते हैं कि आप 10 साल से भी जाते हो तो आईडी देनी पड़ती है, ये आम दरवाजे। लेकिन अगर आप पेंटागन में काम करते हो फिर आपको रोजाना अपनी आंखें यूं आगे करनी पड़ेगी, आप अपनी आंखें आगे करेंगे तो वो गेट खुलेगा। बास जगह पे दांत आगे करने पड़ते हैं, वो दांत का एक्सरे लेगा तो दरवाजा खुलेगा। तो ये डिपेंड करता है कि कहां जा रहे हो, कहां से जा रहे हो। आम है तो अपनी रोजाना की आईडी दो,
मैं अक्सर जब जहाज में सफर करता हूँ, ये हमारे मीर साहब बैठे, ये पता कितनी बार बैठे, इनको पूछो जब भी जाएंगे इनको पूरा अमला जानता है। अगर इनको ना जाने तो भूखा मरेगा, रोटी नहीं खा पाएगा इनको, लेकिन फिर भी इनकी आईडी चेक होगा। हद हो गई है यार, 6 साल मुझे हो गए हैं, इनको कितनी नौकरी टाइम हो गया है, क्यों आईडी चेक कर रहे हो? काली खास दरवाजा है। मैं तुम्हें बड़े आराम से समझा रहा हूँ मेरा, कभी दुआएं दोगे कि नहीं, बड़े आसान तरीके से समझा गया था। तो भाई आईडी देनी पड़ती है, ऐसा मत कहो कि ये दरवाजे पे क्यों उनको 7 मरतबा पूछा गया है कि कौन हो तुम। इसलिए पूछा जा रहा है कि ये दरवाजा खास है, यहां से आज कोई भी नहीं गुजरेगा, ना कोई गुजरा है, इस दरवाजे से आज गुजरेंगे तो मोहम्मद मुस्तफा गुजरेंगे। जरा इलानिया पूछो कौन है, और इलानिया बतलाओ के बुलाए गए हैं। आज इस दरवाजे पे अगर मोहम्मद मुस्तफा का नाम ना लिया जाए तो ना दरवाजा खोलना, ना ही जिब्रील को आने देना, और अगर नबी का नाम ले और वो साथ हो तो ये जबरदस्त आइडेंटिटी है, फौरन दरवाजा खोल देना, मोहम्मद मुस्तफा को आने देना। खास किस्म का दरवाजा, किसी के लिए नहीं खोला गया। हजूर गुजर के गए, 7वें आसमान तक पहुंचे। अब आपको मैं बताऊं कि रस्ते में अगर आपने साइंस पढ़ी है तो आपको पता चलता है रस्ते में एक ऐसी जगह आती है कि जहां आग ही आग है, बड़ा मुश्किल हो जाता है उनके लिए। तो वो कैसे गुजर गए? तो अल्लाह ताला ने स्पीड जो है वो काफी तरह की रखी, नीचे और ऊपर और आसमानों में और फिर उसके बाद और, ये काफी अंबिया है जो फिर परों पर बैठकर ऊपर गए। मेरी गुफ्तगू या मेरे चैनल से वो सुन लीजिएगा बहुत से, लेकिन एक मिसाल दे दूं, अपने पढ़े लिखे आप बंदे हैं, अगर आपसे कोई पूछे यार कैसे हो सकता है कि हुजूर जाते ऊपर चले जाए नीचे भी आ जाए, देखो आप सबने आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा सुना होगा। आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में रहते थे, जन्नत जो है वो 7वें आसमान के पास है, सिद्रतुल मुंतहा के पास जन्नत में रहते। अल्लाह ने फरमाया कुल लाह बितू मिनहा जमीया, सारे नीचे उतर जाओ। आदम अलैहिस्सलाम अपनी बीवी समेत ऊपर से नीचे, आदम अलैहिस्सलाम श्रीलंका में उतरे और हजरत हव्वा जो है वो जाके सऊदी अरब में उतरी, इसलिए उसको जद्दा कहते हैं, जद्दा मैंने दादी होता है, तो वो जहाँ एयरपोर्ट है ना वो दादी, दादी का एयरपोर्ट है, दादी की कब्र भी साथ है। जब आप आओगे तो गाड़ी वाले को बोलना जरा दादी की कब्र पे रहो, मेरा हाल कोई भी बता आप में से दादी की कब्र पे नहीं गया, पर मैं गया हूँ, मेरी तो दादी है, तो वो दादी की कब्र पे जरूर जाना, बाहर लिखा हुआ है दादी का नाम, बहुत लंबी कब्र है उनकी। पहले ईसाई और यहूदी सब जाते थे, अब सिर्फ मुसलमानों को जाने देते हैं। मुसलमानों ऐसी जगहों पर जाया करो तुम्हें खुदा याद आए, आए दिन डिज्नीलैंड में घुस जाते, वो भी बंद हो गया। तो तुम्हें दादी के पास ही चले जा, मेरी बड़ी आरजू है क्या मैं डिज्नीलैंड जाऊं, एक मक्के का नाम है, मैं बड़ी बड़ी मेरी आरजू है, बकाए की आरजू, तो आरजू ये हो कि मैं दादी की कब्र देख लूं। तो दादी जद्दा में उतरी, अब्बा अब्बा जाके श्रीलंका में उतरे। अब चूंकि मैं मौलवी हूं, अब्बा मेरे उतरे 7,000 फीट ऊपर जा। अब आप सोचोगे मैं वहां 7,000 फुट ऊपर तक गया हूं सिर्फ अब्बा के पैर देखने के लिए। तो तकरीर में असर तभी होगा ना जब अमल करेंगे और देखेंगे। 7,000 फिट ऊपर चल के 5 घंटे लग गए टांगे के, भाई मैं तो साथ हूं ही भाई, अल्लाह ही जाने कैसे पहुंचा और कैसे नीचे आया, लेकिन लग गए 12-13 घंटे लग गए। अब्बा उतरे श्रीलंका, इसीलिए श्रीलंका के मसाले दुनिया में टॉप के हैं। आपके इंडिया के मसाले, ये अरब आप जो मुसलमान हुए हो, आपसे बड़ा जो मुसलमान हुए, ये कैसे मुसलमान हुए हैं? ये इसीलिए कि यहाँ मसाले बड़े टॉप की होते थे, अरबी यहाँ कपड़ा बेचते थे, आपसे मसाले लेके जाते थे, काली मिर्चें, लौंग, इलायची, दालचीनी, जिसको आप दालचीनी कहते, दालचीनी ये यहां से लेके जाते थे। ये दालचीनी का जायका क्यों है, ये लौंग का ऐसा जायका क्यों है, इलायची का ऐसा जायका क्यों है, ये चीजें ऐसी क्यों है? इसलिए कि यहां हमारे अब्बा आदम जब आए तो उन्होंने कपड़े तो पहने हुए नहीं थे, उन्होंने जन्नत के जो थे वो पत्ते लपेटे हुए थे, वो जन्नत के पत्तों का ऐसा कमाल था कि वो श्रीलंका इंडिया की जमीन पर लगे हैं तो उसने वहां की चीजों के अंदर भी वो जायके पैदा कर दिए जो दुनिया में कहीं नहीं। ये सब अब्बा का करम है। तो श्रीलंका में अब्बा उतरे, जद्दा में सऊदी अरब में जाके हमारी दादी उतरी, तो दोनों की मुलाकात करो, थे तो दोनों केले दो। अब्बा श्रीलंका से हर साल जाते थे सऊदी अरब हज करने, इन दोनों की मुलाकात अरफात में होगी। अरफात का माना होता है पहचानना, ये हमारे गाजी साहब समझेंगे, इन्होंने बड़ा अरसा सऊदी अरब गुजारा। अरफात मींस पहचानना, तो दोनों ने मियां बीवी ने एक दूसरे को पहचान लिया, उसका नाम ही अरफात हो गया। और इकट्ठे हुए थे अम्मी अबू हमारे वहां, आज तुम्हें भी हुक्म है जब हज करने आओ सारे इकट्ठे हो जाओ वहां, अगर तुम इकट्ठे ना हुए 5-6 मिनट 1 मिनट के लिए तुम्हारा हज नहीं है। सवारी पे बैठे हुए भी गुजर जाओ तो तुम्हारा हज हो गया, असल हज ही वहां है। क्यों? अम्मी अब्बा रुके थे,
ये बात होती है बड़ों की। तो अम्मी अब्बा पहचान लिया, वो ऊपर से नीचे आए, कोई आग नहीं लगी, कोई जले नहीं। एक नबी है ईसा अलैहि सलाम, वमा कतलू हो वमा सलाबू हो, ईसा अलैहि सलाम को सूली नहीं दी गई, ना ईसा अलैहि सलाम कत्ल हुए। क्या हुए फिर? बल रफअहुल्लाहु इलैही, अल्लाह ने उनको उठा लिया, वो चौथे आसमान पर है। तो बस यही तुम्हें समझाना है। अगर तुमसे कोई कहे कि मेराज पे हुजूर कैसे गए, तो बतला दो हमारा अम्मी और अब्बा, हमारे आदम और हव्वा, वो ऊपर से नीचे आए हैं, वो नबी हैं। एक नबी नीचे से ऊपर गया है, वो चौथे आसमान पे है। तो अगर आदम ऊपर से नीचे आ सकते हैं तो जलते नहीं, ईसा नीचे से ऊपर जा सकते हैं तो जलते नहीं, तो जो इन दोनों का इमाम है वो गया भी है और आया भी है, जला नहीं है। मैंने ये सारी गुफ्तगू मेरी कुरान की रोशनी में है। मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सातवें आसमान पर पहुंचे तो जिब्रील यूं पीछे रुक गए, या रसूल अल्लाह मैं तो नहीं आगे जा सकता, अगर यक्सरे मुए बरतर परम फरोगे तो जल्ला बसूजत परम, मैं तो एक ऐसे भी आगे बढ़ा तो मैं गया। अब उन्होंने अच्छा ठीक है, हजूर ने यह नहीं कहा मुझे आगे रास्ता नहीं आता, मुझे तो ठीक है तुम नहीं जा सकते, रुको। हजूर आगे बढ़े, बढ़ते ही हजूर एकदम पीछे। सीरत अहलिया और अनवारे मुहम्मदिया में है, हजूर ने फरमाया हल्ला का हाजत हूँ, ए जिब्रील तेरी कोई हाजत है? मैं आज वहां जा रहा हूं जहां तू भी नहीं जा सकता। अल्लाह ये एक रिपीटेड जुमला था, लेकिन मैं तुम्हें हिस्ट्री में ले जाना चाहता हूं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब आग में गिर रहे थे तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा था कोई हाजत है क्योंकि मैं वहां जा सकता हूं जहां कोई नहीं जा सकता। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा था तू चला जा, मेरा रब मुझे देख रहा है, तुझसे मुझे कोई हाजत नहीं है। आज नबी ने वो अपने अब्बा का जुमला दोहरा दिया, ऐ जिब्रील तूने इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कहा था मैं वहां जा सकता हूं जहां कोई नहीं जा सकता, आज तू बता मैं वहां जा सकता हूं जहां तू भी नहीं जा सकता, तू बता तेरी कोई हाजत है? तो अब जरा जिब्रील अलैहिस्सलाम की हाजत सुनो और मजे लो, तुम अपने आप को क्या समझते हो? मैं यही तो कहता हूं यार, काश के हमारे लोग जो है वो अपना मकाम समझ रहे मुसलमानों। अब जरा अपना स्टैंडर्ड समझ लो। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अपनी 5 अरब 4 करोड़ साल की लाइफ पे अवॉर्ड कर दिया, कितनी लाइफ? 5 अरब 4 करोड़ साल लाइफ है जिब्रील अलैहिस्सलाम की। गौर करने के बाद कहने लगे या रसूल अल्लाह ये कहा जाता बस, वो क्या? अल्लाह से कहिएगा कि जब मोहम्मद मुस्तफा की उम्मत गुजरने लगे पुल सरात से तो मुझे ऑर्डर दिया जाए कि मैं पर बचाऊं, और किसी फरिश्ते को ना कहा जाए, सिर्फ मुझे कहा जाए। अब इसमें नुकता पता क्या है? आप लोग पुल सरात से गुजर रहे हो, आपके पांव के नीचे पर बिछाने का ऑर्डर जिब्रील अलैहिस्सलाम ये ख्वाहिश रखते हैं कि मैं पर बिछाऊं, तो ये आपके नीचे पर बिछाने का क्या फायदा? आप तो वैसे भी गुजर सकते थे। नहीं, वो बड़े जहीन है, ये लफ्ज़ ज़हानत इस्तेमाल करो ताकि समझ आए। उन्होंने तुम्हें नहीं, उन्होंने नजरे मुस्तफा को मांगा है। वो कैसे? कयामत के दिन हुजूर को बस एक फिक्र होगी, मेरी उम्मत मेरी उम्मत मेरी उम्मत मेरी उम्मत मेरी उम्मत मेरी उम्मत, बस यूं होंगे जैसे कभी बिला तशबी बिला तशबी बिला तशबी बिला अल्लाह मुझे माफ फरमाए, जैसे आपने कभी किसान को देखा, वो किसान यूं अपनी धोती को लेके पानी अगर उसकी जमीन को लगाओ, कभी इधर कभी इधर कभी इधर, उसको अपने जानवरों का बच्चों का जमीन का इन चीजों का फिक्र रहता है। बिला तशबी कयामत के दिन मेरा नबी तुम्हारे बारे में फिक्रमंद होगा, कभी पुल सरात पे कभी मिजान पे कभी पानी पिलाने में कभी कहीं मेरी उम्मत जो है वो जन्नत में चली जाएगी। उम्मत के लिए सरकार तब भी परेशान होगा, मेरी उम्मत अल्लाह पर चला शान हो। तो सरकार जो है, अब मैं जुमला सुनी, सरकार की नजर होगी उम्मत पे। अब जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे इजाजत दी जाए कि पर मैं बिछाऊं, क्योंकि जब नजर मुस्तफा की उम्मत पे होगी तो जो पर बिछाएगा उस पे भी होगी, बस मैं यही तो चाहता हूं कि नजरे मुस्तफा मुझ पे रहे। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने बहुत बड़ी बात मांगी है। तो मुसलमानों ये चीज अब तुमने पूरा देखो कैसे करना है, ये तुम्हारा एजाज है, ऑलरेडी लिखा हुआ है, अब उसमें तुमने शामिल करना खुद को। कैसे करोगे? बस यही बात हमारी होगी, ये तुम्हें मैं बता के जाऊंगा कि तुम कैसे करना है तुमने, और उस लिस्ट में कैसे शामिल हो जाओगे। आज की रात का तोहफा है। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत का मुआयना किया, विजिट की जन्नत की, आपने देखे वहां खैमे लगे हुए हैं, मुख्तलिफ चीजें देखी, हजरत आदम अलैहिस्सलाम हजरत बिलाल जो है रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उनके जूतों की आवाज सुनी, उनकी शादी करवाई, उसके बाद आपने देखा अपनी उम्मत के और मकानात देखे, दोज़ख का मुआयना किया, सैर नहीं की, सैर अच्छी जगह की हो तो दोज़ख को दूर से देखा। उसके बाद सरकार आगे चले, आगे रफ रफ आया, रफ रफ पे चले, रफ रफ भी थक गए,
उसके बाद सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी रफ्तार से अब चलने लगे हैं। इसको मैं बयान नहीं कर सकता, कुरान ने कहा धना फतदल्ला फकाना का बकौसैन ओ अदना, इसका मैं तर्जमा भी नहीं कर सकता, किसी जुबान में नहीं कर सकता, मैं समझा ही नहीं सकता, क्योंकि लोगों की 30-30 साल जिंदगी गुजर गई वो नहीं समझा पाए, मैं कैसे समझा पाऊंगा। इधर से हिजाब, उधर से हिजाब, इधर से हिजाब, उधर से पता नहीं क्या जगह थी या क्या था, मुझे कुछ नहीं पता, बस मैं इतना जानता हूं सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर कहा अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तैयिबात, ये जुमला कहा। मेरा दिल खाम रहा इस जुमले को बोलते, ये हुजूर ने मेराज की रात कहा अल्लाह को अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तैयिबात, तमाम कोली फेली माली इबादतें ऐ अल्लाह तेरे लिए। जब मूसा अलैहि सलाम अल्लाह से मिलने गए थे तो मूसा अलैहि सलाम चुप, अल्लाह ने फरमाया मा तिलका बियमीनिका या मूसा, मूसा तेरे दाएं हाथ में क्या है, तो आगे से बात चल पड़ी। लेकिन देखो मेरे नबी का कितना कमाल है और कितने जहीन है आप, हालांकि मैं जब किसी को मिलूंगा तो बोलूंगा सलाम अलैकुम, आप मुझे मिलोगे नबी साहब सलाम अलैकुम, हम तो बाज़ बार सिख को भी बोल देते हैं सलाम अलैकुम, और सिख भी हमें कह देता वालेकुम सलाम, हमें तो पता ही नहीं चलता किसको क्या कह रहा है। लेकिन मेरे नबी को देखो जरा, जिब्रील से मिले उसके मुताबिक गुफ्तगु, नबियों से मिले उनके मुताबिक गुफ्तगु, अब अल्लाह को तो तुम कह नहीं सकते अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह को क्या कह रहे हैं अत्ताहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तैयिबात। आगे से रब ने कहा अस्सलाम अलैका अय्युहन नबी, ऐ मेरे नबी तुझ पर सलाम। ये डायलॉग सुन रहे हो, ये डायलॉग इसको सुनने के बाद अब जब तुम तशहुद पढ़ोगे तो काम जाया करोगे। ये जुमले आम जुमले नहीं है, ये वो जुमले हैं जो खालिक कायनात के सामने मोहम्मद मुस्तफा ने बोले और रब ने अपने नबी के लिए बोले हैं, अब तुम कांपोगे। और सुनो सुनो, आज सुनते जाओ, आज आए हो तो खाली मत जाओ। जब कहा तहियातु अल्लाह को इतने अच्छे लगे ये जुमले, जब नमाज दी तो कहा हर तशहुद में ये होंगे, हर तशहुद में ये होंगे। अब तुम लोग जब पूरी नमाज पढ़ चुकते हो तुम पर बड़ी नवाजिशात होती हैं, रुकू बहुत बड़ी नवाजिश है, सजदा तुम्हें बता नहीं सकता खुदा की कसम कितनी बड़ी नवाजिश है। और जब तुम उठ के जाने लगे तो अपने कहा किधर बैठ, मेरे को सजदा किया है, मुझे रुकू किया, चल बैठ, हम दुजानों होके बैठ गए। जब तुम किसी के पास बैठ जाते हो तो पता चले कि इसकी दोस्ती बड़ी है, उसने कर्म बड़ा किया है। भाई गाजी साहब हमें क्या, मेरे पास बैठ जाओ, पता चला भाई वो बंदा मुझे अच्छा लग, मैं उसे अच्छा लग रहा हूँ। इश्फाक अजीज बोले मेरे पास बैठ जाओ, पता चले वो मुझे चाहता है। भाई हम अपने किसी दोस्त के पास बैठे, सैयद वलीद ने कहा मेरे पास बैठ जाओ, पता चला मुझे अच्छा समझता है। जो कोई पास बिठा ले पता चला वो अच्छा समझता है तुम्हें, और तूने रुकू किया, तूने सजदा किया, तूने कयाम किया, जाने लगा तो रब ने कहा बैठ जा तू जानो, पता चला तेरे सजदे ने कमाल किया, उसने तुझे अपना कुर्ब दिया। और जब कुर्ब दिया तो कुर्ब में बातें होती हैं, मियां बीवी करीब हों तो बातें होती हैं, बहन भाई करीब हों तो बातें होती हैं, भाई भाई करीब हों तो बातें होती हैं, दोस्त दोस्त करीब हों तो बातें होती हैं, तो बातें हर एक की डिफरेंट हैं। लेकिन जब तू अपने खालिक के करीब हुआ तो बातें तो होनी थी। उसने कहा छोड़ पुरानी बातें, वो सुना जो मेरे नबी ने मेराज की रात मुझसे कही थी, वो सुना जो मेरे महबूब ने मेराज की रात मुझसे कही थी। लो जी हम भी फिर बैठ गए, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तैयिबात, हालांकि इंसान का असूल यह है कि वो दूसरी बार बात बंद सोता, आप किसी को बोलो आई लव यू आई लव यू, अपनी बीवी को बोलना दो दिन। तीसरी दिन कहेगी खैर है तबीयत ठीक है आपकी, आप दो दिन से आई लव यू बोल रहे हैं, अच्छा ना बोलो तो मुसीबत, बोलो तो मुसीबत। भाई आई लव यू कितना अच्छा जुमला है, आप अपनी बीवी को जो ये चाहती है कि ये मुझसे प्यार करे आपने दो दिन बोलना है, बाप ने मुझे आके जवाब नेमी, तेरे जैसा स्पीकर दुनिया में कोई नहीं। वो तीसरे दिन कहेगी खैर है, हालांकि ये जुमला उसे अच्छा लगता है, वो इसी जुमले की वजह से ही वो तुम्हारे करीब आ गई, वो सारे दिन के बिचारी काम करने लगी, वो खाना पकाने लगी, वो तुम्हारे कपड़े धोने लगी, वो तेरे बच्चों का ख्याल रखने लगी, तेरे
تیری عزت کا خیال رکھنے لگی, تیری پریشانیوں میں شامل ہونے لگی صرف آئی لو یو کے بدلے میں. مگر یہی آئی لو یو تو نے دو دن بولا, تیسرے دن تنگ پڑ گئی. اگلی خیر ہے مسلمانوں کا سے ہاتھ جڑے ہوئے دیکھ لو اور آج کے بعد نماز کا مزہ لینا. اس کو کتنے یہ جملے اچھے لگتے ہیں, 20-30 سال سے میں بول رہا ہوں وہ مجھے بند نہیں کر رہا, 40-50 سال سے تم بول رہے ہو وہ تمہیں بند نہیں کر رہا. شکیل کا ابا کب سے نماز پڑھ رہا ہے وہ اسے بند نہیں کر رہا. اس کو اپنے نبی کے بولے ہوئے جملے اتنے اچھے لگتے ہیں وہ تمہیں بٹھا کے بار بار سنتا ہے, بار بار سبحان اللہ. یہی معراج تھی, تم ڈانس نہیں ہو رہا, یہی معراج تھی. وہ اپنے نبی سے کے سنے ہوئے جملے, اور پھر جب نبی اٹھ کے جانے لگا تو کہتا ہے خالی ہاتھ تو جاتے نہیں ہیں, کیونکہ نبی ابا جیسا ہوتا ہے, یاد رکھنا. ابا اتنا بڑھیا نہیں ہوتا جتنا بڑھیا نبی ہوتا ہے. تو نبی ابا جیسا ہوتا ہے تو ابا گھر آتا ہے تو خالی ہاتھ آئے نا تو بچے دیکھتے رہتے ابا کے ہاتھ میں کچھ نہیں. اس لیے پرانے دور میں جب ابا گھر جاتا تھا تو شام کو جاتے ہوئے کچھ نہ کچھ لے جاتا تھا. اب تو ہمارے پاس سیل ہوتا ہے, یہیں سے بیٹے کو دے دیتے. اس وقت تو ہاتھ میں لے جانا پڑتا تھا سیب, آپ سیب واٹس ایپ پہ دے دیتے, لے بیٹا کھا لیتے, تو تب لے جانا پڑتا تھا. تو اب ہمارا نبی عرشوں سے آئے تو کیا لے کر آئے؟ لو جی توفوں کا ڈھیر لگا دیا رب نے. اب تم وہ ساری حدیثیں ذہن میں لے آؤ, کیونکہ میں اگر ڈیٹیل کر بیان کروں گا ایک گھنٹہ اور لگ جائے گا. مجھے رب نے اپنے خزانوں سے آمن الرسول عطا کی, اپنے خزانوں سے آیت الکرسی عطا کی, اپنے خزانوں سے مجھے لا حول عطا کی. یہ سب خزانے سے مل رہی ہیں, عرش کے نیچے سے ملتی جا رہی ہیں. اور جاتے ہوئے کہا امت کے لیے تحفہ لے جا. یا اللہ کیا, اب میرا نبی چاہتا تو کیلے لے آتا, میرا نبی چاہتا تو جنت میں گیا تھا جنت سے انگور لے آتا. جب وہ زمین پہ کھڑا ہو کر تمہیں انگور لے کے دینے لگا تھا تو جب جنت میں گیا ہے تو وہاں سے انگور لے آیا. وہ حدیث یاد ہے, میں ڈیٹیل میں نہیں جا رہا. حضور نماز پڑھاتے ہوئے انگور توڑنے لگے تھے, فرمایا لگے جنت میں میرا ہاتھ چلا گیا تھا. تو جو زمین پہ کھڑے ہو کے تمہیں جنت کے انگور دینا چاہتا ہے وہ جنت میں جب گیا تھا تو انگور کی پیٹی لے آتا. وہ نبی جب جنت میں گیا تھا تو کیلے لے آتا, وہ نبی جب جنت میں گیا تھا تو فروٹ لے آتا. نہیں, وہ فروٹ لاتا تو سیدھا مکے جاتے. اور آج مکے والے ہمیں گھسنے نہ دیتے. اگر ہمارا دل کرتا کہ ہم وہ کیلے کھائیں تو آج مکے والے کہتے ویزا نہیں دیں گے, آج مدینے والے کہتے ویزا نہیں دیں گے, آج وہ کہتے تم جا نہیں سکتے تو بند ہو جاتا. کہا محبوب تجھے ایسا تحفہ دیتے ہیں, کوئی امیر ہو یا غریب ہو, کوئی گاؤں میں رہتا ہو یا شہر میں رہتا ہو, بس صرف وضو کر کے آ جائے تحفہ شروع ہو جائے گا. ہم تمہیں نمازیں دے رہے ہیں, 50 نمازیں محبت محبت میں حضور لے کر آ گئے. بخاری شریف میں ہے 50 نمازیں رب نے دے دی. کہا ہے محبوب یہ 50 نمازیں لے کے چلا جا اور اپنی امت کو دے دے, کیونکہ امت تو اتنی دور آ نہیں سکتی. 50 نمازیں لے کر حضور نے بھی سوچا چلو یہ سارا دن پڑھتے رہیں گے گناہوں سے بچ جائیں گے. آگے آئے تو آگے موسیٰ علیہ السلام کھڑے ہیں. یہ بخاری میں بھی ہے, مشکات میں بھی ہے, مسلم شریف میں, ساری کتابوں میں. کھول کے جا کے خود دیکھ لینا, بتانے کی ضرورت نہیں, اتنی عام ہے. موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے ما فرض ربک, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے کیا فرض کیا؟ حضور کہنے لگے 50 صلواتیں 50 نمازیں دعائی خدا ارجی الی ربک فصل التخفیف, واپس جائیے اپنے رب کے پاس اور رب سے بولیے کہ کم کریں. لو نمازیں ہم نے پڑھنی, لے کے ہمارے حضور آ رہے ہیں, فکر موسیٰ علیہ السلام کو. بس یہاں ایک نقطہ سمجھ جاؤ تو تمہارا مسلک صحیح, نہیں سمجھو تو پھر لٹکے رہو گے. جی ہم شب برات میں کیوں جائیں تو معراج میں کیوں جائیں؟ نہ سمجھ گئے تو حل ہو گیا. رب دے رہا 50, نبی لے کر آ رہا 50, بیچ میں سے ایک قبر والا جارڈن سے اٹھ کر ساتویں آسمان پہ گیا, جارڈن سے اٹھ کر گیا, صاحب قبر ہے. اور آلریڈی حضور مینشن کر چکے ہیں انہیں, یہ جارڈن سے اٹھ کر ساتویں آسمان پر تمہاری ہیلپ کرنے کے لیے گئے. کیا ہوئی؟ 50 نماز, جاؤ واپس جائیے. حضور واپس گئے, اللہ پاک او میری امت 50 نہیں پڑھ سکتی, آپ کچھ کم کر دو. اللہ پاک بولے 5 کم کری. حضور پھر واپس آ رہے, پتہ نہیں کیا سسٹم ہے اور کیا محبت اور کیا پیار ہے. 5 کم ہوگی, پھر آگے موسیٰ, کتنی ہوئی؟ 45 رہ گئی. جائیے کوئی نہیں پڑھے گی آپ کی امت. لو جی موسیٰ کو پتا ہے آپ لوگوں کو. پھر واپس گئے, کتنی؟ اللہ پاک کچھ کم کر دی, چلو 5 ہم نے کم کری. 9 چکر میرے نبی کے لگ گئے, 9 چکر لگ گئے. 9 کے بعد جب آئے تو آخری 5 رہ گئی. موسیٰ علیہ السلام نے یہ کہا کہ آپ واپس جائیے, آپ کی امت یہ بھی نہیں پڑے گی. یہ لفظ حدیث میں لکھا ہوگا, اللہ آپ کی امت. اب حضور نے کہا مجھے اللہ سے شرم آتی ہے, اللہ کہے گا تیری امت 5 بھی نہیں پڑھ سکتی. تو حضور 5 لے کر آگے. رب نے فرمایا اے محمد مصطفیٰ ہم نے 5 کر دی ہیں, ہم اپنا اصول بدلتے نہیں ہیں, ہم نے 50 دی تھی, 5 رہ گئی.
अब जो 5 पढ़ेगा सवाब 50 का ही देंगे, सवाब 50 का ही देंगे। तो मुसलमानों अब सवाब पर यही दमकता और यही तुम्हें फिर ऊपर ले जाएगा। हुजूर ये लेने ऊपर गए थे, अब ये चीज जब तुमने पकड़ ली है फिर तुम्हें ऊपर ले जाएगी। अस्सलातु मिराजुल मोमिन, ये नमाज मोमिन की मिराज है। बस यही आज का सबक है। मैं अपने अंदाज से इसी तरह समझाता हूँ, कोई जुमला समझ में ना आया हो या अजीब लगा हो तो माजरत माफ़ कर दीजिए, मैं भी इंसान ही होता हूँ। तो अल्लाह ताला से आज दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला जितने लोग जो हैं वो सुन रहे हैं, हमारी बहनें बच्चे बीबियाँ सब लोगों पे अपना ख़ास करम फरमा। अभी जो है वो थोड़ी कुछ आयात पढ़ेंगे हमारे मुदस्सिर मियां, तो उसके बाद जो है हम लोग जो है खुसूसी दुआ मांगेंगे आपके लिए। फिर दुआ के बाद आपके लिए खाना भी हाजिर है, चाय भी आपके लिए हाजिर है। उसके बाद आप लोगों पे मर्जी, आप पे है। देखिए इबादत का तलो आज की दिन रात जो है अयाशी की रात, मतलब क्या है तो सुकून रहे। लेकिन आप अगर इबादत करना चाहते हो तो मैं आपको दो बता रहा हूँ। सबसे पहले तो जितनी बहनें ये सुन रही आप भी सुन लो, घर में हो फ्री हो, 12 रकात नफिल जो है आपने पढ़ने हैं। उसका ईजी तरीका क्या है, एक बार अलहम्द शरीफ और 3 बार कुल शरीफ पढ़ना है, कुल हुवल्लाहु अहद 3 बार पढ़ना है। ये आपकी एक रकत हुई, इसी तरह आपने दूसरी रकत पढ़ना है। ये आपने 12 इस तरह करनी है, 12 करने के बाद आपने उसी जगह पे बैठना है, उठना नहीं है आपने, वहीं बैठकर आपने सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर 100 बार पढ़ना है। फिर उसके बाद आपने ला इलाहा इल्लल्लाह अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, ये हाई स्टैंडर्ड की चीज़ है, आप इसको समझ ही नहीं सकते, इसको मैं खुसूसी तौर पर रिकमेंड कर रहा हूँ। इसको 100 दफ़ा पढ़ना है। इसके बाद इसको अगर 20 दफ़ा पढ़ लो 21 दफ़ा तो दुआ कबूल हो जाती है। ये आपको 100 दफ़ा दे रहा हूँ, इसे 100 दफ़ा पढ़िए। इसके बाद आपने दुरूद शरीफ पढ़ना, क्योंकि दुरूद शरीफ के बगैर दुआ कबूल नहीं। दुरूद शरीफ पढ़ना है, फिर उसके बाद आप आंखें बंद करके हाथ उठा लीजिए, अल्लाह की बारगाह में जो भी दुआ मांगते हो वो कबूल होगी। और सुबह कोशिश कीजिएगा कि आप लोग रोज़ा रख सको। ये मैंने आपको शॉर्ट ईजी बनाया, और अगर आप लोग एग्री हैं, आपके पास टाइम है और एक सफ़ बन जाती है, 2 सफ़ें, एक आप तो छोटी होती 2 बन जाती हैं, तो हम सलात व तस्बीह भी आज जो है वो पढ़ सकते हैं। बंद नहीं करेंगे हम, आप लोग भी देखते रहिएगा, तो साथ साथ जो है वो पढ़ लीजिएगा आप लोग भी, ये ऑप्शन, लेकिन ये आपके ऊपर है। तो अल्लाह ताला से दुआ खुसूसी कि अल्लाह ताला आप पर रहमत नाज़िल फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मुदस्सिर मियां आइए, आयतुल कुर्सी और मिशन لا تأخذ
ياخذوا سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. एक बार कलम शरीफ और तीन बार कुल शरीफ पढ़ के मेरे मिल कर दीजिए ताकि आपके भी जो दुनिया से गए हैं उनके लिए दुआ कर दीजिए. ये कुछ नाम हैं मुख्तलिफ मुल्कों से, तो उन सब के लिए आप लोगों ने दुआ करना है. मैं आपकी आमीन पर मेरा बड़ा भरोसा और बड़ा यकीन है कसम से, इसलिए प्लीज़ दुआ में जरूर आमीन दिल से कहा करो. बड़े लोगों के काम हो जाते हैं. रवीश आगे भाई ने बताया बिलाल साहब के ऊपर इंडिया में, ये इंडिया से हैं तो इनके लिए बिलाल भाई की आमीन को भी दुआ करना है. एक दुबई से है उसके बेटे के लिए दुआ करना है, और एक जर्मनी से हैं उनकी औलाद के लिए आपने दुआ करना है. अल्लाह ताला जो है वो उनको सामने औलाद बनाए, आज की दुआ आपने कबूल हुई. इसके अलावा एक पाकिस्तान से शिफा के लिए दुआ है, अल्लाह ताला उनको शिफा कामना ज़्यादा फरमा दे. बाकी आप सब लोगों की दुआएं हैं, हाथ बुलंद कीजिए. आमीन. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وعلى محمد وصحبه محمد وبارك وسلم. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. يا رب العالمين ہماری آج کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرما. آمین. پروردگار عالم ہم سب کے سب خوش ہوئے, جتنے لوگ ہیں ہم سب خوش ہوئے, تو نے ہمارے نبی کو بڑے اعلی درجات عطا فرمائے. اللہ تعالی اس خوشی کے اظہار کے لیے ہم جمع ہوئے, ہمارا یہ شکرانہ یہ خوشی کا اظہار اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے. اور تیری بارگاہ میں ایک اور شکرانہ کہ تو نے ایسے عظیم نبی کا ہمیں امتی بنایا. یا اللہ تعالیٰ یہ شکرانہ بھی اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ تعالیٰ شعاب الایمان کی یہ حدیث ہم تک پہنچی ہے. آج کی رات جو عبادت کرتا ہے اس کو 100 سال کی عبادت کے برابر ثواب ملتا ہے. یا اللہ ان سب کو وہ ثواب عطا فرما دے. یا اللہ زندگیوں کا کوئی پتہ نہیں, دن کا بھی کوئی پتہ نہیں, آگے شمان تک پہنچتے ہیں یا نہیں پہنچتے. مالک سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے. یا اللہ پاک یہاں عملوں کی وجہ سے نہیں نبیڑے ہوتے مالک, تیری رحمت کی وجہ سے نجات ہوتی ہے. یا اللہ سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ پاک اگر ہم نبی بھی ہوتے کوئی گناہ نہ ہوتا پھر بھی تیری رحمت کے محتاج تھے. اب تو حالت یہ ہے کہ گناہوں میں لتھڑے ہوئے ہیں مالک, اور ہم تو بندے بھی نہیں انسان بھی صحیح نہیں مالک, اس لیے تیری رحمت کے زیادہ محتاج ہیں. ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر رہا ہوں. یا اللہ پاک جو بھی آیا اس نیت سے کہ آج میرا اللہ مجھ پہ کرم کرے گا مالک, خالی کسی کو بھی مت موڑنا مالک. یا اللہ پاک جمعرات کو جب ہمارے دروازے پہ پھٹے پرانے کپڑے والا بھکاری جو غریب ہے جس کا کوئی خاندان نہیں کچھ نہیں, وہ دروازے پہ آ کے جب کھٹکھٹاتا ہے مجھے کچھ دے دو, ابھی وہ بولتا بھی نہیں یا اللہ, تو مالک مکان اپنی استطاعت کے مطابق اس کی جھولی کو بھر دیتا ہے. نہیں پوچھتا تیرا نام کیا ہے, نہیں پوچھتا تیرا کام کیا ہے, نہیں پوچھتا تیرا خاندان کیا ہے, نہیں پوچھتا تو نمازیں پڑھی کہ نہیں پڑھی. یا اللہ یہ تیرا اتنا سا بندہ ہے جس نے بھکاری کی جھولی کو بھر دیا, تیرے بارے میں تو یہ سنا ہے کہ وہ میں شہیر اللہ عندنا خزائن ہو, تیرے پاس تو ہر شے کے خزانے ہیں اور تو کریم ہے مالک. یا اللہ ہم سب بھکاری تیرے دروازے پہ آئے ہیں, ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے مالک. جب اپنے گھر بلا ہی لیا ہے تو خالی کسی کو نہ موڑنا. یا اللہ پاک میں اگر کسی کے گھر چلا جاؤں ہر ایک یہ چاہتا ہے چل نیمی صاحب خالی نہ جائیں کچھ نہ کچھ دے دوں. یا اللہ پاک یہ لوگ اتنے امیر نہیں ہیں لیکن گھر پہ آنے والے کو خالی نہیں موڑتے, یہ سب لوگ یا اللہ تعالیٰ تیرے گھر پہ آئے ہیں تیرے دروازے پہ آئے ہیں, تیری رحمت کیسے گوارا کرے گی کہ یہ خالی چلے جائیں. یا اللہ تعالیٰ سب کی جھولیوں کو بھر دے مالک. یا اللہ تعالیٰ جتنے سن رہے ہیں مالک وہ بھی ہمارے ساتھ شامل ہیں مالک, سب کی نیک دلی مرادیں پوری فرما دے. کوئی بیمار ہے تو شفا عطا فرما مالک. یا اللہ پاک جب تو بوسیدہ ہڈیوں کو ختم ہوئے جسم کو دوبارہ زندہ کر سکتا ہے تو ہمارے
हमारा जिस्म तो अभी है, या अल्लाह ताला इस कमजोर जिस्म को सलामती अता फरमा दे, जो बीमार है उन्हें शिफा अता फरमा, इनकी बच्चियों और बच्चों को शिफा कामिल अजरा अता फरमा, हर किस्म के वायरस से महफूज फरमा दे मालिक, आने वाली वबाओं और बलाओं से महफूज फरमा दे मालिक, या अल्लाह पाक रिज़क ना हो तो रिश्तेदार क्या अपने बच्चे अपने घर वाले ही या अल्लाह दूर हट जाते हैं मालिक, सबके रिज़्क में बरकत पैदा फरमा दे, या अल्लाह ताला सबको बेशुमार रिज़्क अता फरमा, जिनके घर में बच्चा पैदा हुआ है औलाद हुई है मालिक, उनके घरों में भी रहमत नाजल फरमा दे, हमारे खावर साहब का जो है वो पोता हुआ मालिक, उसको तवील जिंदगी अता फरमा, इनकी बच्चियों नवासियों पोतियों को सबको या अल्लाह ताला जितने हैं सब पर या अल्लाह अपना खास करम फरमा दे, या अल्लाह जिनके बच्चे नहीं है वो तरसते हैं कि उनके घर बेटी हो जाए, या अल्लाह पाक वो फैसल दवा कर रहे तेरी बारगाह में आज हमारी लाज रखी, या अल्लाह उसे भी बेटा अता फरमा मारे, जिनके बेटे हैं माँ बाप के हक नेक फरमा दे मारे, या अल्लाह हम इन बच्चों के लिए यहाँ आए, हमने रात दिन काम किया मारे, ये बेचारे काम कर करके बूढ़े हो गए, या अल्लाह इनके बच्चों को इनकी आंखों की ठंडक बना दे मारे, या अल्लाह पाक जिनके आने जाने का सबब नहीं है उनके कागजात बना दे मालिक, आने जाने का सबब पैदा कर दे या अल्लाह, परवरदिगार आलम जिनकी बच्चियां जवान हैं एक सबब पैदा फरमा मालिक, और जिनकी बच्चियों की शादियां हो चुकी हैं या अल्लाह ताला उनके घरों में रहमत नाजिल फरमा, या अल्लाह पाक यहाँ सब कुछ कमा लेते हैं पर बच्चों की फिक्र मरते दम तक रहती है, या अल्लाह ताला सबके बच्चों को उनकी ख्वाहिश के मुताबिक बड़ा होने की तौफीक अता फरमा, उनकी सोच के मुताबिक या अल्लाह ताला उनको मकाम अता फरमा, जैसा वो चाहते हैं वैसी जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा, या अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे मारे, तूने मेराज दिया मेरे नबी को, बुलंदी अता फरमाई मेरे नबी को, या अल्लाह पाक उस नबी का सदका सबको बुलंदी अता फरमा मारे, या अल्लाह ताला सब लोगों को इज्जत अता फरमा मारे, सब लोगों को मुअज्जज़ बना मारे, या अल्लाह जिल्लत और रुसवाई से बचाना, हर किस्म की परेशानी से निजात अता फरमाना, तू कहता है मन काना युरीदुल इज्जत फलिल्लाहिल इज्जत जमीअ, जो इज्जत चाहता है सारी इज्जत अल्लाह के पास है, या अल्लाह ताला सबको इज्जीज बना दे मारे, सबको मुअज्जज़ बना दे मारे, या अल्लाह सबके कारोबार में बरकत पैदा फरमा दे, सारी जिंदगी अपना मोहताज रखना, दुनिया की मोहताजी से निजात अता फरमाना, शैतान के शर से और हाजिर के असर से महफूज फरमाना, या अल्लाह मेरी मस्जिद की इंतजामिया, ये बच्चे बेचारे आके काम करते हैं, या अल्लाह पाक मैं इनके का नाम लेने लगूं टाइम लग जाए मालिक, तू तो जानता है सबको, इनके कारोबार में बरकत पैदा फरमा, इनको से तंदुरुस्ती अता फरमा, और वो हमारे दोस्त जो पर्दे के पीछे छुप के इस मस्जिद का सालाना खर्चा चलाते हैं, बड़ी बड़ी जिम्मेदारियाँ लेते हैं, उनके रिस्क में भी बरकत पैदा फरमा, जो लोग आगे मस्जिद का दरवाज़ा खोलते हैं आगे मस्जिद में सजदे करते हैं बैठते हैं, या अल्लाह ताला उनके रिस्क में बरकत पैदा फरमा, उनके घरों को शादोआबाद रख मालिक, या अल्लाह ताला हमारे सारे मनसूबे पाया तकमील तक पहुंचा दे मालिक, या अल्लाह मैं भी गुनाहगार सियाकार बदकिरदार हूं, या अल्लाह ताला तेरी बारगाह में अर्ज करता हूं दीन इस्लाम की तबलीग के लिए मेरी रूहानी जिस्मानी माली इल्मी अमली ताकतों में अरबों गुना इजाफा फरमा, या अल्लाह ताला दुआ मांगने वालों में को खुद बीमार है, घर वाला बीमार है, बच्चा बीमार है, बीवी बीमार है, रिश्तेदार बीमार है, दोस्त बीमार है, कोई भी बीमार है, या अल्लाह शिफाए कामला अजरा अता फरमा मालिक, या अल्लाह ताला सर झुका के मालिक मेराज का तुझे वास्ता दे के नबी की वास्ता नबी के जुमलों का वास्ता दे के अर्ज करते हैं, वाफु अन्ना वाग़फिर लाना वरहमना अंता मौलाना, वाफु अन्ना वाग़फिर लाना वरहमना अंता मौलाना, वाफु अन्ना वाग़फिर लाना वरहमना अंता मौलाना, فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله وصحبه أجمعين اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے کھانا لیجیے کھائیے چائے پیئے اس کے بعد پھر بتائیے کیا کرنا اور نماز شکیل بھائی بولے کہ آج نماز جو ہے وہ 5:45 پہ کر دیں آج کی جماعت جو ہے فجر کی 5:45 پہ So, inshallah, I will request Shah Bhai to recite some amen. Ya Nabi Salam Alayka, Ya Rasul Salam Alayka, Ya Habib Salam Alayka, Salawatullah Alayka, Ya Nabi Salam. Yeah.
जब नबी मुश्किल कुशा हो या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका। सुफ़े गौसे आज़म गंज बख्श फैज़े सत्काए इमाम आज़म दूर हो सभी ये रंजो गम या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका। हमारे अजमत भाई उनके लिए खुसूसी तौर पर दुआ कीजिएगा, अल्लाह ताला उनके घर बात कर वो आबाद शाद कर दे। हमारे नबी भाई की फैमिली के लिए उन्होंने दुआ करना है, उनकी वाइफ के लिए और भी जितने लोग हैं जिन लोगों ने नहीं कहा लेकिन उनके दिल में है कि हम भी कहते, तो सबकी दुआएं अल्लाह पाक तो सुनता है, सबकी कबूल फरमा ले। तो एक मरतबा फिर सुन लीजिए, 12 नफर किसी वक्त भी सुबह से पहले पहले पढ़ दीजिए, आज की रात बहुत ज़्यादा सवाब है, कोई पता नहीं होता टाइम का। और एक बात गुर याद कर लो, अल्लाह ताला नियतों पे अजर देता है, वह बोलियों के चक्रों में ना पढ़ो, बस इस नीयत से पढ़ो मालिक में देगा 100 साल का सवाब देगा, वो उसका सवाब कम नहीं है। आप पढ़ो डट के टका के पढ़ो, पता नहीं दम है कि नहीं है, इस नीयत से पढ़ो मालिक जरूर अजर देगा। 12 रकात पढ़नी है, मेरे अब्बा बताया करते थे इजी वे ये होता है, वो फरमाते थे उतर एक बार लम शरीफ 3 बार कुल शरीफ, 12 जब आप पढ़ लो उसके बाद सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, यहाँ तक ही जो है वो पढ़ना, पूरा नहीं पढ़ना, यहीं तक जो है वो पढ़ लो, ये 100 बार पढ़ना है। उसके बाद आपने जो है मैं जो बता रहा हूँ आपको इसके फिर नज़ारे आएंगे आपको, ला इलाहा इल्लल्लाह सुबहाना का इन्नी कुल तो मैंने ज़ालिमी, ये 100 बार पढ़ देना है। उसके बाद जो है दुरूद शरीफ, ये इसके बिना दुआ नहीं मांगनी, दुरूद शरीफ पढ़ के 100 बार फिर उसके बाद दुआ मांगो, भाई ये इतना ही करो। तो ये करके अपना तो सुबह पे रोज़ा अगर आपके पास टाइम हो तो, ये कोई फ़र्ज़ नहीं हम कह रहे, टाइम है तो जुमेरात को शुक्राने में चला जाएगा। तो रोज़ा जो है वो नमाज आज की शकील भाई बता रहे 5:45 पर फजर की जो है कर दी जाएगी सिर्फ आज के दिन। तो अल्लाह पाक आपके रोज़े जो है वो कबूल फरमाए, आगे से खुद को तैयार कर लो। अब जरा दुआ एक बार, आमीन। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व आलि मुहम्मद व सल्लम मुहम्मद व बारिक व सल्लम। या रब्बी लकल हमदु कमा यंबगी लिजलाल वजहिक व अज़ीम सुल्तानिक। या रब्बल आलमीन हमारी आज की अर्ज़ी कबूल फरमा। आज के ये इतने बंदे आए जिसने भी दामे दिरमे कदमे सुख ने जिस अंदाज से हिस्सा लिया, खाना लाया खिलाया, चाय मंगवाई चाय लाए, जो पियेंगे खाना तकसीम करेंगे और जो लोग खाएंगे सबके रिस्क में या अल्लाह बरकत वाला फरमाए। हमारे साथ के लिए खुसूसी दुआ करो, हमारे काशी भाई के लिए, सैयद वलीउद्दीन साहब उनके बेटे के लिए, उनके साथ जितने हैं हमारे इशफाक साहब अशकी, ये जब आप काम देखते हो तो ये ना समझो एक बंदे ने किया, इसके पीछे पूरी टीम होती है, आप हर एक का कोई ना कोई तआवुन होता है। सबके लिए दुआ करो, अल्लाह ताला सब पे अपना करम फरमा, अल्लाह ताला इस अदारे को शादो आबाद रख, मालिक खास अपना करम फरमा। हमारे मीर साहब के लिए, हमारे अल्ताफ भाई के लिए, इन सब के लिए दुआ किया करो, और भी जितने लोग हैं नाम मुझे याद नहीं रहते किसी वगैरह, अल्लाह ताला सब पे करम फरमाए। या अल्लाह तेरे मोहताज थे, मोहताज हैं, मोहताज रहेंगे मालिक, आज मिराज की रात सब पे करम फरमा दे मालिक। किसी का कारोबार का मसला है, कागज़ का मसला है, रिज़क का मसला है, शिफा का मसला है मालिक, सब
سب تو حل فرما سکتا ہے, کن فرما اور سب کے مسئلے یا اللہ حل فرما دے مارے, تیرے علاوہ کوئی اللہ نہیں, کسی کے پاس نہیں جا سکتے, کسی سے نہیں مانگ سکتے, تو ہی دے گا, تو ہی عطا فرما مارے. صلی اللہ تعالیٰ علیہ آخر حلقی محمد والی وصحاب اجمعین. الحمدللہ, آپ کیسے ہیں؟